نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين تفسير سورة الزاريات مکی سورت 3 رکوعات 60 آیات ترتیب کے اعتبار سے 51st نمبر پر اور نام پہلے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے والذاریات قسم کھائی ہے اس حوالے سے اس کا نام. اگر زمانے نزول دیکھا جائے تو اس میں مدینہ کا جو دوسرا دور ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اور اعتراضات اور تنقید کا سلسلہ شروع ہو گیا اس میں یہ سورت نازل ہوئی ہے, کیونکہ اس کے بنیادی مضامین میں سے ایک مضمون عقیدہ رسالت اور عقیدہ توحید کا اثبات بھی ہے اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات لگائے گئے ہیں ان کا جواب دیا گیا ہے, اور اس کا مضمون عقیدہ آخرت اور فکر آخرت قاری قرآن کے دل میں اجاگر کرنا بھی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذاریات ذروا فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا. قسم ہے ہواؤں کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر قسم کھائی ہے, اور ہم آگے چلتے ہوئے لگاتار ہی دیکھیں گے کہ 27 سپارے سے 30 سپارے تک یہ انداز قرآن کا نظر آئے گا کہ اللہ بہت سی صورتوں کے آغاز میں کچھ اپنی مخلوق کی قسم کھائیں گے. یہ قسمیں کیوں کھائی گئی ہیں؟ ایک تو یہ کہ مشرکین مکہ اور عرب کے لوگوں کی گفتگو اور بات چیت کا طریقہ تھا یہ کہ وہ بات بات پر قسم کھاتے تھے. واللہ تلہ کے الفاظ ان کی کانورسیشن کا ایک بڑا معمول کا حصہ تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے مخاطب چونکہ عرب کے لوگ تھے تو ان کی زبان میں, ان کے لب و لہجے میں اور ان کے انداز میں کلام میں قسمیں اس لیے کھائی گئی ہیں تاکہ وہ قرآن کے ساتھ کوئی اپنائیت محسوس کریں, کسی قسم کی اجنبیت محسوس نہ کریں. تو اس اپنائیت کی وجہ سے وہ اس کو ریڈیلی سنیں اور ان کو اپنی ہی بولی اور اپنی ہی زبان اور لب و لہجے کا انداز نظر آئے, تو اپنائیت کی وجہ سے اس کے ساتھ وہ زیادہ ریڈیلی اس کو ایکسیپٹ کر کے قبول کر کے سنیں اور اجنبیت کا پردہ ان کی دوری کا ذریعہ نہ بن جائے. دوسری بات ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قسمیں اپنی کچھ مخلوقات کی کھائیں اس حوالے سے کہ پھر اللہ نے ان کی قسم کھا کے ان کی صفات دکھائیں, اور اس سے مقصود قاری قرآن کو یہ بتانا ہے کہ اللہ یہ بتانا چاہے گا کہ یہ دیکھو یہ میری فلاں مخلوق ہے, یہ میرے ہاں کتنی معتبر ہے کہ میں اس کی تو قسمیں کھاتا ہوں, میں اس کی قسمیں کھاتا ہوں, اور یہ صفات اس کی یہ صفات ہیں, اس کی یہ سرگرمیاں ہیں, تاکہ قاری قرآن کو اس کے ذریعے وہ صفات اور سرگرمیاں اپنے اندر پیدا کرنے کی طرف مائل کیا جائے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ, یہ تیسری وجہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ قسم کھا کے کسی حقیقت کو بیان کرتے ہیں, اس بات کی حقیقت کو زیادہ مدلل اور زیادہ مضبوط اور زیادہ قوی طریقے سے قاری قرآن کے ذہن میں راسخ کرنے کے لیے کہ اللہ کہتا ہے کہ میں تو قسم کھا کے یہ بات کہتا ہوں. تو یہ تین وجوہات ہیں جن کی بنیاد پر ہم دیکھیں گے کہ کچھ صورتوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قسمیں کھائیں. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ہواؤں کی قسم کھائی ہے, اور پھر ہوا کی سرگرمیاں کہ ہوائیں کیا کیا کرتی ہیں اور کیسے کیسے اثرات مرتب کرتی ہیں, یہ کرنے کے بعد اللہ نے حقیقت کیا بتائی ہے. انما توعدون لصادق, کہ وہ چیز قیامت کا دن, یوم الدین, سزا جزا کا دن, حساب کتاب کا دن, وہ دن البتہ ضرور آنے والا ہے اور وہ سچا ہے اور اس کی حقیقت برحق ہے. گویا قیامت کے دن کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہواؤں کی قسم کھائی. ہواؤں کی صفات بتائی جا رہی ہیں. قسم ہے ان ہواؤں کی جو گرد اڑانے والیاں ہیں, پھر پانی سے لدے ہوئے بادل اٹھانے والیاں ہیں, پھر سبک رفتاری کے ساتھ چلنے والیاں ہیں, پھر ایک بڑے کام یعنی بارش کی تقسیم کرنے والیاں ہیں. حق ہے یہ جس کا تمہیں خوف دلایا جا رہا ہے, وہ چیز سچی ہے اور جزائے عمل ضرور پیش آنی. ہوائیں اگر ہم اپنی معمول کی زندگی میں بھی دیکھیں تو قدرتی طور پر ایک صفائی کا ذریعہ ہے, ماحول کی گندگی
के साफ़तें गर्द आलूद गुबार को जब हवा चलती है और बाद सबा का एक झोंका आता है तो इन तमाम गंदगी और कसाफतों को सिर्फ दूर ही नहीं करता बल्कि माहौल को बड़ा खुशगवार साफ सुथरा निखरा हुआ हो जाता है माहौल हवा के चलने के बाद। और फिर जब हवा आती है तो बहुत दफ़ा वो चलने वाली हवा उस माहौल को सिर्फ साफ ही नहीं उसको मुअत्तर भी कर देती है, उसकी गर्मी और उसकी हरारत को कम करके उसको ज़्यादा कंफर्टेबल और ज़्यादा पुरसकून भी बना देती है। और फिर ये हवाएं बदलियों को भी हांकती हैं, छोटी छोटी बदलियों को हांक के मिला के उनको बड़ी बदलियां बना के बारिश बरसाती हैं और बारिश के बरसाने में भी अपना किरदार अदा करती हैं। और फिर ये बदलियां भी और ये हवाएं भी बदलियों के बरसने के बाद जब बारान रहमत बरसता है तो मजीद गंदगी जो है वो दूर हो जाती है, मजीद हवा पहले से भी साफ हो जाती है, बल्कि सिर्फ हवाएं नहीं बाकी चीज़ें भी सुथरी साफ निखर जाती हैं और आबो हवा और माहौल जो है उसमें खुनकी उसमें ठंडक उसमें सुकून उसमें आराम आ जाता है। और ये बारिश और हवा का आना सिर्फ कसाफतों और गंदगियों को दूर करने नहीं खुशगवारी और सुकून और राहत का जरिया बन जाता है। ये हवाएं इसलिए करती हैं कि अल्लाह ने फरमाया क़यामत का दिन आने वाला है। असल में अल्लाह सुभाना ताला इसमें बहुत अहम और इम्पॉर्टेंट पैगाम हम सब ख़वातीन कुरान को दे रहा है, हम सब कुरान सुनने वालियों को, क्योंकि हवाएं भी मुअन्नस हैं हम भी मुअन्नस हैं। हमें कहा जा रहा है सूरह ज़ारियात के बिल्कुल आगाज़ में हवाएं बन जाओ, हवाएं बन जाओ, बदलियां बन जाओ। तुम्हारे माशरे में बहुत सी गंदगी है, बहुत कसाफतें हैं तुम्हारे माशरे में, अल्लाह की नाफरमानी सरकशी फ़िरकावारियत की गंदगियाँ हैं तुम्हारे माशरे में, कुफर और फिस्क व फजूर और निफाक की गंदगी फैल चुकी है तुम्हारे माशरे में, बेहयाई फहाशी उरियानी मुनकरात की बहुत सी गंदगियां फैल चुकी हैं। और फिर तुम्हारे माशरे में हर किस्म की चोरी डाका रहजनी डकैती लूट मार रिश्वत बेईमानी धोखे फ्रॉड और तुम बोलते चले जाओ और तुम्हें अपने माशरे में अपने माहौल में गंदगियां ही गंदगियां नजर आएंगी। तो हवाएं बन जाओ, हवाएं बन जाओ, बदलियां बन जाओ, हवाएं बनो, कुरान और हदीस की तालीमात को अपने माशे के गली कूचों तक पहुंचाओ ताकि कुरान और हदीस के इत्र के साथ तुम अपनी अपने माशरे के गली कूचों और दरो दीवार को मुअत्तर कर दो, अपने माहौल की गंदगियों को दूर कर दो और कुरान और हदीस के इत्र से मुअत्तर कर दो। और फिर तुम में से कुछ हवाएं बने, तुम में से कुछ बदलियां बन जाए, बदलियां बन जाओ, बदलियां बाकी बाकी जमीन से ऊपर उठ जा, बदलियां बन जाओ, कुरान और हदीस का इल्म हासिल करो, इल्मी लिहाज से इल्मी सतह से बाकी माशरे के लोगों से बुलंद हो जाओ और कुरान की तालीमात की बारिश बरसा दो। तुम्हारे माशरे के वो अफराद जिनके दिल मुर्दा हैं, तुम्हारा माशरे का माशा कौम की कौम जिनके नफ्स लवामा मुर्दा हो चुके हैं, इन पर जब तुम कुरान और हदीस की तालीमात की बारिश बरसाओगी तो इस बारान रहमत से क्या होगा, इनकी मुर्दा दिलों की ज़मीनें इंशाल्लाह ज़रूर ईमान की हरारत से फिर जिंदा हो जाएंगी, अमाले सवालिया की खेतियाँ फिर निकलने लगेंगी। तो पैगाम है क्योंकि क़यामत का दिन आने वाला है, वो दिन जिसका खौफ सज़ा जज़ा का खौफ दिलाया जा रहा है आने वाला है, तो लिहाजा तुम ए साहिब कुरान हवा और बदलियों का किरदार अदा करके अपने माशे को पाक साफ सुथरा अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह के दीन की हाकमियत का क़याम अद करो और अपने माशे में अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीजा सर अंजाम देती रहो। अल्लाह हमें ये पैगाम समझने और उसको अपनी ज़िंदगी का एक लाजिम हिस्सा बनाने की तौफीक अता फरमाए। कसम में मुतफर्रिक शक्लों वाले आसमान की आखिरत के बारे में तुम्हारी बात एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। अल्लाह मिसाल देकर बात समझा रहे कि जैसे आसमान की हालतें बदलती रहती हैं, वो कहते हैं ना बदलता है देखो आसमान रंग कैसे कैसे, आसमान की कैफियतें और हालतें दिन में रात में गर्मी में सर्दी में जाड़े में तूफान में मुख्तलिफ मौसमों में जो है वो गर्मियों में खजा में बहार में बरसात में आसमान की कैफियत बदलती है, तो उसी तरह आखिरत के बारे में जो लोगों की राय है वो भी बिल्कुल फ़र्क फ़र्क और मुख्तलिफ है। वैसे ना आप देखें कि आखिरत के बारे में कुछ आ रहा है वो जो बिल्कुल दहरिया लोग हैं, जो एथियस लादीन लोग हैं, उनका ख्याल है कि क़यामत आनी ही नहीं है, वो इस चीज़ में बिलीव, वो सुपर पावर और सुपीरियर बींग में भी बिलीव नहीं करते, किसी क्रिएटर में भी बिलीव नहीं करते और ना ही वो इसके ख़त्म होने में बिलीव करते हैं। फिर कुछ लोग हैं जो कहते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ इटर्निटी E=MC² और पता नहीं क्या क्या वो फॉर्मूलाज, और वो कहते हैं कि हमेशा ही दुनिया चलती रहेगी, दुनिया ख़त्म होगी नहीं। फिर वो ब्लैक होल थ्योरी है कायनात की क्रिएशन के बारे में कि
एक काले होल में से, सुराख में से ये सब कुछ नमूदार हुआ था और वो निकला था और वो सारा कुछ लिपटेगा और उस काले सुराख में वापस चला जाएगा। फिर बिग बैंग थ्योरी है, वो लोग कहते हैं कि एक धमाके के साथ ये कायनात जो है वो पैदा हुई थी और बनाई गई थी और एक धमाके के साथ फिर सब कुछ खत्म हो जाएगा और मलिया मेट हो जाएगा। और फिर वो जो हिंदुओं का तस्वुर है री इनकारनेशन का कॉन्सेप्ट, कि दुनिया तो चलती रहेगी, कयामत तो नहीं आएगी, लेकिन सजा जजा के लिए क्या होगा कि जो शख्स एक जन्म में गलत काम करेगा, अपनी एक जिंदगी के पीरियड जिसको वो जन्म कहते हैं वो गलत काम करेगा, तो फिर अगले जन्म में वो उससे गलत, क्योंकि वहां पे शूदर का और वो कास्ट सिस्टम है ना, तो लिहाजा अगर एक जिंदगी के हिस्से में वो बुरे काम करेगा तो अगली जिंदगी में जब वो अगले जन्म में पैदा किया जाएगा तो उसे बदतर हालत में पैदा किया जाएगा, और अगर वो अच्छे काम करेगा तो जो शूदर है वो शायद क्षत्रिय बन जाए और उससे बेहतर किसी कास्ट में चला जाए। और फिर इसके बाद अगर हम देखें तो ईसाइयों और यहूदियों का क्यामत के बारे में लन तमसन नारो इला अयाम मादूदात, कि हमें तो जहन्नुम की आग छुएगी नहीं, हम तो अल्लाह के लाडले, हम तो अल्लाह के बेटे अहिब्बा हुए, हमें तो आग छुएगी नहीं। और इसी तरह उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोगों की भी बड़ी अजीब अजीब सी थॉट प्रोसेस है, हम तो कलमा गो हैं, हमने तो कलमा पढ़ लिया है, हम तो उम्मती उम्मती कहते ही नारे मारते मारते ही जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, और हमें तो जरूर ही शाफिए महशर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात और सिफारिश नसीब ही हो जाएगी। और फिर ये कि अल्लाह बड़ा गफूरू रहीम है, अल्लाह ने एंड ऑफ द डे सबको माफ कर देना है, अल्लाह कहां माँ कोई जहन्नुम में डाल सकती है आग में, अल्लाह कैसे जहन्नुम में डालेगा, लो सारों को ही अल्लाह जहन्नुम में डाल देगा। ये शैतान ने उस धोखेबाज ने मुख्तलिफ किस्म के तसव्वुरात देकर थपकियां दी और ज्यादा उम्मीद लगा दी है। तो अल्लाह सुब्हानहु ताला ने फरमाया कयामत के बारे में लोगों की राय एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है, इससे वही बरगश्ता है जो हक से फिरा है, मारे गए कयासो गुमान से हुक्म लगाने वाले जो जहालत में गर्क और गफलत में मदहोश हैं, पूछते हैं आखिर वो रोजे जजा कब आएगा, वो उस रोज आएगा जब ये लोग आग पे तपाए जाएंगे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, उनसे कहा जाएगा ये कौन से लोग होंगे जो आखिरत के बारे में सही राय और अकीदा आखिरत को दुरुस्त नहीं रखते और फिक्र आखिरत से गाफिल है, ये उनका अंजाम है। वो आग पे तपाए जाएंगे, उनसे कहा जाएगा अब चखो मजा अपने फितने का, ये वही चीज है जिसके लिए तुम जल्दी मचा रहे थे, लेकिन सबका अंजाम बराबर तो नहीं, जहां जहन्नुम का तस्करा वहां फौरन जन्नत की रुदात, क्योंकि दीन खौफ और उम्मीद के दरमियान चलती है ना, अगर आप देखें कि खौफ बहुत ज्यादा हो जाए तो फिर मायूसी और नाउम्मीदी और बेअमली की तरफ माइल हो जाते हैं, और अगर उम्मीद ही बहुत ज्यादा हो जाए तो भी सुस्ती और काहिली की तरफ। अल्लाह ने जन्नत का साथ ही तस्करा, अलबत्ता मुत्तकी लोग जन्नत के हसूल के लिए जो सबसे बड़ा जज्बा बार बार कुरान में मजकूर है वो तकवा है, खौफे खुदा, अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवा। मुत्तकी लोग उस रोज बागों में चश्मों में होंगे, जो उनका रब उन्हें दे रहा होगा ना उसे खुशी खुशी ले रहे होंगे। इनकी क्या सिफात हैं, जन्नती क्या करते हैं दुनिया में, वो कैसे थे, वो कानू कबल ज़ालिका मोहसिनीन, वो एहसान करते थे, हसीन जन्नत मोहसिन रब किन को देगा, मोहसिनीन को देगा, जिनके अखलाक में मामलात में जिनके रवैयों में हुस्न था, जिनकी इबादत में हुसन था। इबादत में हुसन कैसे होता है, जब सदका खैरात करते थे तो करते थे एहसान, एहसान जताकर जाया नहीं करते थे। नमाज कैसे पढ़ते थे, नमाज में एहसान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज ऐसे पढ़ो कि जैसे तुम रब को देख रहे हो, और अगर ऐसे नहीं पढ़ सकते तो कम से कम ऐसे तो पढ़ो जैसे रब तुम्हें देख रहे, यही नमाज में एहसान है। इनके अखलाक में, इनके मामलात में, इनके सलूक में एहसान था, और एहसान क्या था, ये अपने फर्ज से बढ़ बढ़ के करते थे, लोगों को उनके हक से बढ़ बढ़ के देते थे, ये है जन्नती। दिन तो इतना खूबसूरत उनका खौफ खुदा और अल्लाह से डर डर के बच बच के गुजरता था, लोगों पर एहसान कर कर के गुजरता था। रातों को क्या करते थे, लंबी तान के सो जाते थे इतना अच्छा दिन गुजारने के बाद, नहीं, रातों को कम ही सोते थे, सिर्फ उतना सोते थे जितना उनके जिस्म उनकी आंख का हक था, फिर वही रात के पिछले पैरों में माफी मांगते थे, और उनके मालों में हक था, उनको पता था जो उनकी जरूरत से ज्यादा है उनको आजमाने के लिए किसी और का हक दिया गया, उनके मालों में हक था साइल का और महरूम का। जमीन में बहुत सी निशानियां हैं यकीन लाने वालों के लिए, और खुद तुम्हारे अपने वजूद में भी हैं, क्या
तुम्हें कुछ सूझता नहीं, आसमानी में तुम्हारा रिस्क भी है और वो चीज़ भी है जिसका तुमसे वादा किया जा रहा है। कौन सी चीज़? क़यामत, अज़ाब। पस कसम है आसमान और ज़मीन के मालिक की, ये बात हक है, ऐसी यकीनी है जैसे तुम बोल रहे हो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मौजिज मेहमानों की हकायत तुम्हें पहुंची, ये क्या था? हमने पीछे भी देखा, खूबसूरत फरिश्ते जो हैं वो दो नौजवान लड़कों की शक्ल में पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए थे और फिर यही कौम लूत पर अजाब देने के लिए भेजे गए। और हमने पीछे पढ़ा और ये जाना कि जब ये फरिश्ते दो नौजवानों की शक्ल में मुसाफिर, अनजान पराए अजनबी मुसाफिरों की शक्ल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर आए थे तो उन्होंने सबसे पहले सलाम किया था, सलाम का जवाब दिया गया था। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेहमान नवाजी के लिए क्या लेकर आए थे? भुना हुआ बछड़ा लेकर आए थे, भुना हुआ बछड़ा लेकर आए थे। और फिर जब उनके हाथ नहीं बढ़ते थे तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे खौफ महसूस किया था। ये खलीलुल्लाह की मेहमान नवाजी है, टोटली स्ट्रेंजर्स, पराए मुसाफिरों की इतनी मेहमान नवाजी के भुना व बछड़े का गोश्त जो है वो खिलाया जा रहा है। असल में मेहमान नवाजी जो है वो अंबिया की सुन्नत है। और हदीस के अल्फाज है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान लाता है उसे चाहिए कि मेहमान नवाजी करे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी का अपना अंदाज तो इतना खूबसूरत है, उनकी बहुओं का वाकया भी बहुत प्यारा आता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खुद तो फलस्तीन में थे और हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल मक्का की बस्ती में आबाद थे और वहाँ से हज़रत इब्राहीम ऑफ एंड ऑन इन दोनों माँ बेटे की खबरगिरी और कफालत के लिए तशरीफ़ लाते रहते थे। हज़रत हाजरा जब फौत हो गई तो उसके बाद का एक वाक्या कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो कबीला जुरहम के एक सरदार की बेटी रायला बिनते मजाज के साथ निकाह कर लिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे की मुलाकात के लिए जब मक्का आए तो हज़रत इस्माइल उस वक्त घर में मौजूद नहीं थे, कोई अपने फिक्र माश के लिए गए हुए थे। उन्होंने दरवाज़ा पे दस्तक दी तो बहू जो है ना, वो ये जो बहू पहली बहू थी वो ज़रा बदअखलाक सी और कुछ ज़रा चिड़चिड़ी सी, उसमें ना उसने सलूक था ना उसने अखलाक और मामलात था। तो इसने जब दरवाजे की दस्तक सुनी, मतलब जिसे कहते हैं ना सुस्ती के साथ और बड़े भारे कदमों के साथ ना चाहते हुए दरवाजे की तरफ गई, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सलाम किया, इसने रूखा फीका सा सलाम का जवाब दिया, ना अंदर आने को कहा, वो खुद अंदर तशरीफ़ लाए, जब अंदर तशरीफ़ लाए तो ना बैठने को कहा, जैसे बेजार और ना पसंद है ये सारा मेहमान के आना। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा तुम्हारे घर कोई पानी खाना है? तो बड़ी बेजारी के साथ और नशुक्री के अंदाज में कहा, हमारे घर कहाँ खाना, हमारे घर कहाँ पानी, हमारी तो बकरी भी दूध नहीं देती, हमारे घर तो अनाज की भी बहुत कमी है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उन्होंने एक बेजार से अंदाज में और नापसंदीदगी के कराहत के अंदाज में कहा, गए हैं हमारे लिए को रोटी रोजी का बंदोबस्त करने। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये अंदाज और ये लबो लहजा और ये मेहमान नवाजी की कमी जो है ना, ये बिल्कुल पसंद नहीं आई, ना ये मदारात की कमी उनको अच्छी लगी। जाते जाते ये अपनी उस बहू को कह गए कि देखो तुम्हारा शोहर जब आएगा तो उसे कहना अपने घर की दहलीज को बदल दे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हुलिया बताया, सारी कैफियत बताई कि इस तरह एक बुजुर्ग जो है वो आए थे और ये मुकालमा हुआ था। और जाते हुए ये कह गए, हजरत इस्माइल जीरक बाप के जीरक बेटे बात समझ गए कि वालिद ने इस खातून को तलाक देने का हुक्म दे दिया। ये गोया अल्लाह अल्लाह के रसूल और वालिद का हुक्म था, हजरत इस्माइल ने इस खातून को तलाक दे दी। और फिर हमें पता चलता है कि उन्होंने दूसरा निकाह सदी बिनते साद के साथ किया। ये बड़ी शाइस्ता, मुत्तकी, परहेजगार, बड़ी स्वाले, बड़ी मेहमान नवाज, हुस्ने सलूक और हुस्ने अखलाक करने वाली, बड़ी शुक्र गुजार होकर रहने वाली खातून थी। एक और मौके पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, इन्होंने दरवाजे पर दस्तक दी तो जैसे पहले ही निगाहें फर्श रा करके मेहमान के लिए मुंतजिर बैठी थी, बड़ी जल्दी से दरवाज़ा खोला और दरवाज़ा खोलते सलाम में सबकत ली और बड़ी मेहमान नवाजी के अंदाज में उसने अखलाक के साथ अंदर बुलाया बिठाया। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब पानी वगैरह मांगा तो बड़ी मेहमान नवाजी के अंदाज में उसने सलूक में फरमाया कि आप बैठे हैं, मैं अभी आपको सब कुछ पेश करती हूँ। उन्होंने
पूछा तुम्हारे घर में खाने पीने का स्टेटस क्या है, तो बड़े शुक्रगुजार से लहजे में कहती है, हमारे घर खाना भी है, पीना भी है, बकरी दूध भी देती है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का दिया सब कुछ है, आप बैठे तो सही, मैं अभी आपकी मेहमान नवाजी करती हूँ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दिल से जैसे बाग बाग हो गया अपने बेटे की इस बीवी को देखकर। और फिर जब आप तशरीफ ले जा रहे थे तो इनको जाते जाते सदी बिन तसाद को कह गए कि तुम्हारा शोहर आएगा तो उसे कहना अपने घर की दहलीज की हिफाजत करो। वैसे भी बीवी जो है वो घर की दहलीज होती है ना, हमें ये भी पता है ना कि जब दीन शोहर तक आता है, घर के मर्द तक आता है, तो वो घर की दहलीज तक आता है, लेकिन जब बीवी के पास दीन आता है तो वो दीन दहलीज से अंदर आ जाता है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आए, सदी बिनते साद ने उनको सारी रुदात सुनाई, वो खुश हो गए कि मेरे वालिद को मेरी ये बीवी पसंद आ गई, निकाह में रही और इसी से अल्लाह सुबहाना ताला ने उनको बहुत सी औलादे दी और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल भी इन्हीं से आगे जा रही हुई। अल्लाह सुबहाना ताला हमें मेज़बानी और मेहमान नवाजी के बेहतरीन आदाब और सलीके सिखा, और अल्लाह खुले दिल से हुस्ने सलूक और हुस्ने अखलाक से दिल के इखलास और इसार के साथ मेहमान नवाजी करने की तौफीक अता फरमा। मेहमान नवाजी की बात हो रही है तो मेज़बान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी तस्करा जरूरी करती चलूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जिनको ये लकब मीज़बान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया गया वो कौन है? हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु। ये वो सहाबी है, खुशकिस्मत सहाबी जिनको ये सआदत मिली थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेज़बानी की सबसे पहले मदीना की बस्ती में। आप जब हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए थे ना तो कुछ देर तो आप अपने ननियाली गाँव में आपने क़याम किया, फिर मदीना में जब आने का इरादा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो तीन वजूहात की बुनियाद पर, एक तो ये कि इंसाफ और अदल का पैमाना रहे, और फिर ये कि दूसरे किसी एक की तरफ अगर झुकाव और मिलान हुआ तो कुछ लोगों की दिल आजारी होगी, बिकॉज सभी का दिल था और सभी चाह रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेज़बानी का शरफ हासिल हो और आप उनके घर क़याम करें। तो आपने किसी की हक तलफी और किसी की तरफ जो है वो तरफदारी झुकाने के लिए कि लोगों की दिल आजारी ना हो, आपने ये ऐलान कर दिया कि मेरी ऊँटनी जहाँ बैठेगी मैं उसी का मेहमान होऊंगा। अब सोचिए ज़रा क्या हाल होगा मदीना की गलियों का कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी पर सवार हैं। जिस घर की तरफ ऊँटनी बढ़ रही होती होगी उसके तो दिल की धड़कनें तेज हो रही होती होंगी, और जिसके घर के आगे से गुजर जाती होगी वो नाउमीद और परेशान हो जाता होगा। वो ऊँटनी बढ़ती जा रही थी, ऊँटनी आके एक दफा हजरत अबू अय्यूब अंसारी के घर के सामने बैठ गई। बैठ गई वो बहुत खुश हुए, लेकिन ऊँटनी तो ऊँटनी थी, वहां से उठी और मदीना के वो उनकी गली के सामने खुला मैदान था, वो वहां जाके बैठ गई। अब वहां बैठी परेशान और घबरा गए कि शायद मैं इस आदत से महरूम हो गया, लेकिन ऊँटनी थोड़ी देर के बाद चक्कर काट के फिर हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला के घर के दरवाजे के सामने बैठी। इस दफा उन्होंने मौका नहीं दिया, जल्दी से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामान पकड़ा और अपने घर में ले गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर में रखने की खुशी इतनी ज्यादा, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला का एक कमरा ऊपर भी था, बाकी पूरी इमारत नहीं थी लेकिन एक बाला खाना था। इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत, उनके आराम और डिस्टर्बेंस कम होने के लिए यह तजवीज किया कि आप बाला खाने में मुंतकिल, वहां पे तशरीफ फरमा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, मेरे पास लोगों ने आना जाना होगा और मुलाकात के काफी लोग मेरे पास आते जाते रहेंगे, तो तुम लोगों के आराम में खलल होगा, मुझे नीचे वाली मंजिल में रहने दो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश का एहतराम करके इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नीचे छोड़ दिया और खुद ऊपर चले गए। अब जब रात को सोने के लिए गए तो दोनों के दिल में एक ही ख्याल फौरन आया कि ये क्या हो गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे और हम उनसे ऊपर और वो हमारे नीचे, और फिर ये भी ख्यालात की एक लड़ी आती चली गई कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह और वही के सिलसिले के दरमियान गोया हायल। बस ये मुख्तलिफ परेशानियां आई और दोनों मियाँ बीवी ऐसे जैसे दीवार के साथ चिपक के सिमट के सारी रात गुजारी कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ना हो। सुबह जाके रुदात बयान की कि हमारी सारी रात क्या कैफियत और क्या हालत थी। आपने तसल्ली दी कि ऐसा कोई मामला नहीं है, तो सिर्फ जाहिरी एक अदब और एहतराम का तरीका है, वरना ऊपर और नीचे से क्या फर्क पड़ता है, जब एक मामला सहूलत का है तो मुझे नीचे ही रहने दो।
कुछ दिन गुजरे, फिर ये लोग ऊपर थे। अब फिर क्या हुआ कि पानी का जो मटका था ना, वो जरब लगी, कोई ठोकर लगी और पानी का मटका टूट गया। उस जमाने में आपको पता है कि छतें कच्ची होती थी, हमारी तरह की छतें तो नहीं होती थी। अब वो कच्ची छत है और वो मटका पानी का भरा हुआ टूट गया। फौरन ही दोनों मियाँ बीवी को, असल में दोनों ही दीन के मददगार हैं ना और दोनों ही मेहमान नवाज हैं। शौहर बीवी मेहमान नवाज ना हो तो शौहर भी मेहमान नवाजी पूरी तरह से कर नहीं सकता। ये मेहमान नवाज बीवियाँ ही हैं जो शौहर की सपोर्ट बनती और मुआवनत का जरिया बनती है। बहरहाल दोनों मियां बीवी को यह फिक्र लाहक हो गई कि यह पानी तो छत में से अगर टपकेगा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नींद में खलल होगा। एक ही लिहाफ था, सर्दी का मौसम था, उस लिहाफ के साथ उस पानी को जल्दी से एब्जॉर्ब करके मॉप अप किया और खुद सारी रात फिर बगैर लिहाफ के सर्दी में सोए भी नहीं और जागते रहे। यह कैफियत जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुबह इसका तज़किरा किया तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनकी बात मान के वो खुद बाला खाने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंतकिल हो गए और ये मियां बीवी उसके बाद नीचे रहने लगे। इसके बाद जब मस्जिद नबवी की तामीर हुई और हुजरात बने तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरों में मुंतकिल हुए। लेकिन उसके बाद भी हमें पता चलता है कि हजरत अबू अय्यूब रजी अल्लाह तआला के घर जब भी कोई खास चीज बनती थी या मीठा बनता था ना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्याल रख के वो उनके घर जरूर ये भेज दिया करते थे। अल्लाह हमें अपने घर, हमें भी अपने घर, अपने ड्राइंग रूम, अपने कुशादा लाउंजेस को, ये जो इतने बड़े बड़े घर अल्लाह ने हमें दे दिए, इनको दीन की तबलीग और हदीस और सुन्नत की महफिलों के लिए हमें खुले दिल से पेश करने की तौफीक अता फरमाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मौजिज़ मेहमानों की हकायत तुम्हें पहुंची। जब वो उसके घर पहुंचे, उसके यहाँ आए तो उन्होंने कहा सलाम। उसने कहा आप लोगों को भी सलाम। कुछ नाआशना से लोग थे, फिर चुपके से अपने घर वालों के पास गए और एक मोटा ताज़ा बछड़ा लाकर मेहमानों के आगे पेश कर दिया। उसने कहा आप हजरात खाते क्यों नहीं, मैं बता चुकी हूँ ना आपको पहले। फिर वो अपने दिल ही में डर गया। उन्होंने कहा डरिए नहीं, उसे एक जी इल्म लड़के की खुशखबरी, पैदाइश की खुशखबरी दी। ये सुनकर उसकी बीवी चीखती हुई आगे बढ़ी, उसने अपना मुंह पीट लिया और कहने लगी बूढ़ी बांच। उन्होंने कहा यही कुछ फरमाया तेरे रब ने, वो हकीम और अलीम है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा फरिश्तादगाने इलाही, क्या मुहिम आपको दरपेश है, यानी किस प्रोजेक्ट पे आए हैं। उन्होंने कहा हम एक मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए। कौन सी कौम? हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम, ताकि उस पर पकी हुई मिट्टी के पत्थर बरसा दें जो आपके रब के हाथ से हद से गुजर जाने वालों के लिए निशान जदाएं। फिर हमने उन सब लोगों को निकाल लिया जो उस बस्ती में, वहां हमने एक घर के सिवा मुसलमानों का कोई घर ही ना पाया। उसके बाद फिर वहां हमने एक ऐसी, उसके बाद हमने वहां बस एक निशानी उन लोगों के लिए छोड़ दी जो दर्दनाक अजाब से डरते हैं। और तुम्हारे लिए मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में जब हमने उसे सरी सनद के साथ फिरौन के पास भेजा तो अपने बलबूते पर अकड़ गया और बोला ये जादूगर है, मजनू है। आखिरकार हमने उसे और उसके लश्कर को पकड़ा और सबको समुंदर में फेंक दिया और मलामत ज़दा होके रह गया। और तुम्हारे लिए निशानी है आद में, जबकि हमने उस पर एक ऐसी बेखैर हवा भेज दी जिस चीज़ पर वो गुजरी गई उसे बोसीदा करके रख दिया। और समूद में जब उनसे कहा गया था कि खास वक्त तक मज़े कर लो, मगर इस तंबीह पर भी उन्होंने अपने रब के हुक्म का इनकार किया। आखिरकार उनके देखते देखते अचानक टूट पड़ने वाले अजाब ने उनको आ लिया। फिर ना उनमें उठने की सकत थी और ना ही वो कर सके अपना बचाव। और उन सब से पहले हमने नूह अलैहिस्सलाम की कौम को हलाक किया था क्योंकि वो फासिक थे। वही वाकयात फिर रुदादें दोहराई जा रही हैं कि वो कौमें जो अल्लाह और अल्लाह के रसूलों और वही की तालीमात का इनकार करती हैं और इनको मानने का इनकार करती हैं वो अजाब इलाही से दोचार की जाती। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला की रवायत से इब्ने माजा में एक हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए जमात मुहाजरीन, पांच खसलतें ऐसी हैं कि अगर तुम उनमें मुब्तिला हो जाओगे तो मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ उन बुरी खसलतों से कि तुम उनके अंदर मुब्तिला हो जाओ। क्या वो पांच खसलतें थी जिनके बदले में आपने कुछ सजाओं का तस्करा किया? जरा कान खोल के सुनिएगा, आपको आज की रुदाद और हालात की वजह समझ आ जाएगी। जब किसी कौम में बेहयाई और बदकारी इलानिया होने लगती है, आज की रुदाद है बेहयाई और बदकारी इलानिया होने लगती है तो उनमें ताउन और बाज ऐसी दीगर बीमारियां फैल जाती हैं जो उनके गुजरे हुए लोगों में नहीं थी। आज कितनी ऐसी बीमारियां हैं, हेपेटाइटिस आ गया, डेंगू आ गया, ये कोविड आ गया, ये सारी चीजें पहले नहीं थी, कहां से आ गई? जब माशे में बेहयाई और बदकिरदारी खुल के होने लगती है, कोई हया ही नहीं रहती बेहयाइयां और बदकिरदारियां करते वक्त, तो ऐसी ताउन जैसी वबाएं आ जाती हैं और वो बीमारियां आ जाती हैं जो पहले एग्जिस्ट ही नहीं करती थी।
अगर कोई कौम नापतोल में कमी शुरू कर देती है तो अल्लाह उन पर खुशसाली और कहर साली मुसल्लत कर देते हैं और वो जालिम हुक्मरानों का निशाना बन जाती है। जब लोग ज़कात देने से हाथ खींच लेते हैं तो उन पर आसमान से पानी बरसना रुक जाता है, और अगर इलाके में जानवर और चरिंद परिंद ना होते तो यकसर बिल्कुल बारिश रुक जाती। चौथी कि जब कोई कौम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद शिकनी करती है, हमने वादा किया था ना कि खित्ता दे दे इस पे हम तेरा निज़ाम कायम करेंगे, जब कोई कौम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद शिकनी करती है तो उन पर गैर मुस्लिम दुश्मनों को मुसल्लत कर दिया जाता है, फिर जो उनसे बहुत कुछ छीन लेते हैं। और अगर कौम के हाकिम अल्लाह की किताब के मुताबिक फैसला ना करें, यानी शरीयत के जो अहकाम हैं, कुरान की जो हदूद है, कवानीन है, उसके मुताबिक अगर हुक्मरान फैसले ना करें तो उस माशरे में अल्लाह फूट डाल देता है, वो आपस में लड़ते हैं और कुछ तो खून करते हैं। आज हमारे सूबे सूबों से लड़ते हैं, हमारे हाकिम हमारी कौम से लड़ते हैं, कौम हाकिमों से लड़ती है, आलिम आपस में लड़ते हैं, हर सतह पर लड़ाई है। अल्लाह हमें वजूहात को समझने और हल करने की तौफीक अता फरमाए। आसमान को हमने अपने जोर से बनाया और हम इसकी कुदरत रखते हैं, जमीन को हमने बिछाया और हम बड़े अच्छे हमवार करने वाले, और हर चीज के हमने जोड़े बनाए, शायद ही कि तुम उसे सबक लो, बस दौड़ो दौड़ो अल्लाह की तरफ, मैं तुम्हारे लिए इसकी तरफ साफ साफ खबरदार कर देने वाला हूँ, और ना बनाओ अल्लाह के साथ कोई दूसरा माबूद, मैं तुम्हारे लिए उसकी तरफ से साफ साफ खबरदार करने वाला हूँ। यूं ही होता रहा है, उनसे पहले की कौमों के पास कोई भी रसूल ऐसा नहीं आया जिससे उन्होंने ये ना कहा हो, ये साहिर है, ये मजनू है, क्या उन सब ने आपस में कोई समझौता कर लिया है? नहीं, बल्कि ये सरकश हैं, बस इनसे रुख फेर लो, तुम पर कुछ मलामत नहीं, अलबत्ता नसीहत करते रहो, क्योंकि नसीहत ईमान लाने वालों के लिए नफा बख्श है। मैंने जिनों और इंसानों को इसके सिवा किसी काम के लिए पैदा नहीं किया। क्यों पैदा किया गया? अल्लाह फरमा रहे आयत नंबर 56 में, वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मेरा आपका हम सबका जिन्नात का साहिब इख्तियार जो दो मखलूकात हैं, इनकी तख्लीक का मकसद तख्लीक बताया जा रहा है। हमें अपना मकसद हयात और अपना मकसद तख्लीक अगर नहीं समझ आएगा तो जिंदगी नाकाम और नामुराद और बर्बाद हो जाएगी। मकसद तख्लीक हमें अल्लाह की इबादत के लिए, वो जिस्मानी है, माली है, रूहानी है, किसी तरह की इबादत है, या हमें अल्लाह की बंदगी के लिए, अतात के लिए, ओबीडियंस के लिए पैदा किया गया। अल्लाह बंदगी का तरीका सिखा, अल्लाह इबादत में हुस्न अता फरमा। मैं उनसे कोई रिस्क नहीं चाहता और नहीं चाहता कि वो मुझे खिलाए, अल्लाह तो खुद ही राजिक है, बड़ी कुव्वत वाला और जबरदस्त। बस जिन लोगों ने जुल्म किया उनके हिस्से का भी वैसा ही अजाब तैयार है जैसा कि उन लोगों ने उनके हिस्से का उनको मिल चुका है। इसके लिए ये लोग मुझसे जल्दी ना मचाएं, आखिर को तबाही है कुफर करने वालों के लिए उस रोज का जिन्हें जिसका उन्हें खौफ दिलाया जा रहा है। अल्लाह सुभाना ताला, तू राजिक है ए राजिक, जिसको जो जो रिस्क की तंगियां हैं अपनी नज़र रहमत से दूर फरमा दे। अल्लाह इज्जत से, सहूलत से, आबरू के साथ जिसको बेहतरीन रिस्क अता फरमा दे। अल्लाह हमारे मर्दों की कोशिशों काविशों में बरकतें अता फरमा, उनकी रहनुमाई फरमा, उनकी मदद फरमा, उनको रिस्क हराम की पहचान और उसकी कराहत अता फरमा, और अल्लाह हमारे दस्तरखानों को और हमारी तिजोरियों को लुकमाए हराम से बचा। अल्लाहुम्म इक्फिनी अन हलालिका अन हरामिक व अग्निनी बिफ़दलिका अम्मन सिवाक। सूरा अत्तूर मक्की सूरत, दो रकुआत, 49 आयत, तरतीब के एतबार से 52nd नंबर पर, नाम पहली ही आयत वत्तूर के हवाले से, और बिल्कुल सूरा अन्नाजियात, सूरा जारियात के ज़माने ही में नाजिल होने वाली सूरत है, और इसका मौजू भी आखरत, अकीदा आखरत और फिक्र आखरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तूरी वकिताबिम मस्तूर, कसम है तूर की, अल्लाह सुभाना ताला ने तूर के पहाड़ को, खितूर वो पहाड़ जिस पर खलीलुल्लाह अल्लाह सुभाना ताला से हम कलाम हुए, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुभाना ताला से हम कलाम हुए और कलीमुल्लाह बनाए गए, ये वो पहाड़ है। पहाड़ तो जमीन में एक से एक है, मसलन आप देखें कि हिमालया के इतने इतने बड़े पहाड़, उसमें उसमें माउंट एवरेस्ट की चोटी, उसमें केटू की चोटी, फिर एंडीज हैं, फिर एल्प्स हैं, कितने पहाड़ हैं, लेकिन सबको छोड़ के अल्लाह सुबहाना ताला ने कोई के तूर का तस्करा।
ये वो पहाड़ है ना जिसके हवाले से अल्लाह सुबहाना ताला ने सूरह बकरा में भी फरमाया था खुजू मा तैनकुम, ये तुम इसको ले लो। अल्लाह सुबहाना ताला ने वाज़े तौर पर फरमाया था वइस अखज़ना मीसाका बनी इसराइल, वइस अखज़ना मीसाकाकुम व रफ़अना फौकाकुम अत्तूर, कि मैंने जो तूर को तुम्हारे ऊपर मुअल्लक कर दिया था, और फिर कहा था खुजू मा तैनकुम, जो मैं तुम्हें दे रहा हूँ इसको ले लो, बेकुव्वतिन वस्करू मा फीही लअल्लकुम तत्तकून। तो ये वो वादा उनसे इस तूर के हवाले से लिया गया था। ये वो पहाड़ है जो बाकी पहाड़ों से मुमताज है इस बात में कि ये हदायत का जरिया, रहनुमाई का जरिया और गाइडेंस का सोर्स बना था। वह किताब में मस्तूर, कौन सी किताब? एक खुली किताब, सत्रों वाली किताब, फिर रक मंशूर, बारीक झिल्ली में लिखी जाने वाली किताब। आपको पता है जब इल्हामी आसमानी किताबें, इवन जब कुरान भी नाजिल हुआ तो पेपर तो इन्वेंट नहीं हुआ हुआ था, कागज कलम दवात का तसव्वुर नहीं था। तो क्या था कुरान, किस में लिखा जाता था? दरख्तों की छालों के ऊपर, पत्तों के ऊपर, पत्थरों के ऊपर, हड्डियों के ऊपर, ऊंट के जो मोड़े की हड्डी है उस पर बहुत कुछ लिखा जाता था, और फिर सबसे बढ़ के ये जो बारीक झिल्लियां हैं, और सबसे बढ़ के चमड़े वगैरह पे लिखा जाता था। तो उसका तस्करा, वल बैतिल मामूर, और बैतिल मामूर की कसम खाई गई, ये वो घर है जो खाना काबा के बिल्कुल ऊपर, जिसे कहें ना मिरर इमेज ऊपर, खाना काबा के बिल्कुल ऊपर, मिन्नुअन, वो सातवें आसमान पर एक घर है, और ये वो घर है जिसका तवाफ फरिश्ते करते हैं। जमीन पे बंदे, अल्लाह के बंदे जो है इंसान, अशरफुल मखलूकात, खाना काबा का तवाफ करते हैं, और बैतुल मामूर पे सातवें आसमान पर फरिश्ते जो है वो खाना काबा का तवाफ करते हैं। और हमें ये पता चलता है कि रोज 70,000 फरिश्ते बैतुल मामूर का तवाफ करते हैं, और हदीस से ये भी पता चलता है कि जिस फरिश्ते की एक दफा बारी आई है ना, उसकी अभी दूसरी दफा बारी नहीं आई। यहाँ पे तो ये ना कि लोग बार बार उम्रे भी कर रहे हैं और बार बार हज भी कर रहे हैं, लेकिन जिस एक फरिश्ते की बारी एक दफा बैतुल मामूर के तवाफ की आई है, उसकी दूसरी दफा बारी नहीं आई है, गोया फरिश्तों की तादाद कितनी कसीर है, और ये सब अल्लाह की हमद कर रहे हैं, अल्लाह को सजदा कर रहे हैं। अल्लाह को मेरे और आपकी हमद और तस्बीह और सजदों की जरूरत नहीं है, जरूरत है तो मुझे और आपको खुद है। और ये बैतुल मामूर वही है जब आप शबे मेराज पे सातवें आसमान पर गए थे ना, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसी के साथ टेक लगाकर आपने बैठे हुए देखा था। और ऊंची छत की कसम और मौजन समुंदर की कसम, अल्लाह ने इन छह चीजों की कसम खाकर एक हकीकत बताई, इन्ना अजाब रब के, अल्लाह ने कसम खाकर कहा कि ये जो तेरे रब का अजाब है ना, ये जरूर वाकई होने वाला है, और जब वो होगा तो फिर उस अजाब को कोई दफा करने वाला, दूर करने वाला नहीं होगा। कयामत के दिन का अजाब, सजा जजा के लिए कसम और हकीकत को साबित करने के लिए अल्लाह ने छह चीजों की कसम खाई। ये आयात, आयत नंबर 8 तक एक सहाबी ने सुनी और ये उनके दिल की दुनिया को बदलने का जरिया बन गई। हज़रत जुबैर बिन मुतइम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये मक्का में रहते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में थे तो आपकी बड़ी मुखालिफत भी करते थे, दुश्मनी भी रखते थे, और ये कुफर पर जमे और डटे रहे। गज़वाए बदर के बाद ये कुछ कैदियों का फिदिया लेकर उनकी रिहाई के इरादे और दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की भी आरजू और तमन्ना रखते हुए ये मदीना आए। ये जब मदीना आए तो दाखिल पता है मदीना में किस वक्त हुए? जब सूरज गरूब हो रहा था। सूरज गरूब, आपको पता है सनसेट का वक्त वैसे ही बड़ा ही जबरदस्त सा वक्त होता है, और मदीना की बस्ती में गरूब आफ्ताब के वक्त दाखिल हुए, मगरिब की आजान पुकारी जा रही थी। मस्जिद नबी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात के लिए जब मस्जिद नबी तक पहुंचे तो उस वक्त मगरिब की जमात जो है वो खड़ी हो चुकी थी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह तूर की तलावत कर रहे थे। आप जरा सोचे अपने आप को वहां रख के, मगरिब का वक्त हो, मस्जिद नबी हो, और इमामत कौन करा रहे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जबान के ऊपर सूरह तूर की ये छोटी छोटी बड़ी राइमिंग रिदमिकल ऐसे काफिया रदीफ वाली और इतनी इफेक्टिव हिला देने वाली आयात। और ये वो लोग थे, ये तो अरब थे ना, ये तो अरबी जबान को समझते थे। अल्लाह ने कसम खा के जब ये अल्फाज सुने ना उन्हें, कि अल्लाह कसम खा के कह रहे कि अजाब होना जरूर है और उसको कोई टालने वाला नहीं है, तो हजरत जुबैर बिन मुतिम रजी अल्लाह ताला का दिल हिल के रह गया और इनके दिल में इस्लाम दाखिल हो गया। दिल की दुनिया बदल गई, कुरान की तलावत की तासीर और उसके असरात पता चल रहे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलावत का मौसर अंदाज समझ में आ रहा है। और फिर ये भी याद रखिएगा कि दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान है, दिल की तो है पलटता रहता है, बदलता रहता है, पता नहीं कब बदल जाए, पता नहीं कब बदल जाए। और दिल बदलता है कुरान के ताल्लुक से, कुरान की समाज से, कुरान सुनते रहें, सुनाते रहें,
पढ़ते रहें, पढ़ाते रहें, सीखते रहें, सिखाते रहें, पता नहीं किसकी दिल की नगरी कब बदल जाएगी। और वो बदलने वाला इंशाल्लाह हमारी निजात का जरिया बन जाएगा, हमारी गुज़श्ता जिंदगी के गुनाहों का कफारा बन जाएगा। इनका दिल बदल गया, इस्लाम कबूल करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, कलमा पढ़ा और दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। अल्लाह हम कुरान पढ़ते हैं, हमारे भी दिल बदल दे। अल्लाह हमारे दिल बदल दे, सोचें बदल दे, रवैये बदल दे, अखलाक और मामलात बदल दे, हमारी इबादत में हुस्न अता फरमा दे। अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया वो उस रोज वाकई होगा जब आसमान बुरी तरह से डगमगाएगा, पहाड़ उड़े फिरेंगे। तबाही है उस रोज छुटलाने वालों के लिए जो आज खेल के तौर पर अपनी हुज्जतबाजियों में लगे, जिस दिन उन्हें धक्के मार मार के जहन्नुम की तरफ, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, धक्के मार मार के जहन्नुम की तरफ ले जाया जाएगा। उस वक्त उनसे कहा जाएगा ये वही आग है जिसका तुम इनकार करते थे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्ना। अब बताओ ये जादू है या तुम्हें सूझ नहीं रहा, जाओ अब उसमें झुलसो, उसके अंदर तुम खास सबर करो या ना करो, तुम्हारे लिए यकसा है, तुम्हें वैसा ही बदला दिया जाएगा जैसे तुम अमल करते थे। इन्नल मुत्तकीना, इसमें शक कोई ना करना, सारे के सारे तकवा करने वाले, अल्लाह के सजा जजा किसाब किताब पूछ पकड़ कहर से डरने वाले मुत्तकी लोग वहां बागों में नेमतों में होंगे, लुत्फ ले रहे होंगे उन चीजों से जो उनका रब उनको दे रहा होगा, और उनका रब उन्हें दोजख से बचा लेगा। उनसे कहा जाएगा खाओ पियो मजे से, क्यों? उन आमाल के बदले, सिर्फ उस ईमान के बदले नहीं, सिर्फ उस जबान से कहे वे कलमे के बदले नहीं, उन आमाल के बदले। वो जो कहा गया ना, अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। खाओ पियो मजे से उन आमाल के सिले में जो कौन कर रहा था, तुम्हारे बाप दादा कर रहे थे, तुम्हारी अम्मा तहज्जुद पढ़ती, नहीं, किसके बदले? बिमा कुंतुम तामलून, जो तुम करते थे। हर एक की निजात उसके अपने आमाल के ऊपर होगी। वो कहाँ होंगे? वो आमने सामने पीछे हुए तख्तों पर तकिया लगाए हुए बैठे होंगे। आपको पता है कि जन्नत में जो ये सीटिंग अरेंजमेंट है ना, वो बहुत ही खूबसूरत है। हम अगर महफिलों में या नॉर्मल रूटीन डे टू डे लाइफ में भी देखें तो आपको मालूम है कि ये सोफे, ये काउचेस, ये सेटीज, ये चेयर्स, ये भी बहुत ही कंफर्टेबल है। लेकिन द मोस्ट कंफर्टेबल फॉर्म ऑफ सिटिंग जो है ना, सबसे ज्यादा आरामदेह सिटिंग जो है, वो तख्त पर बैठना। एक तो वो आरामदेह बहुत होती है, पांव लटक रहे होते हैं बाकी सब सिटिंग सेटअप्स के ऊपर, उसके ऊपर पांव भी आराम में, रिलैक्सिंग सी पोजीशन होती है। और फिर तख्त के ऊपर ना करते हुए वैसे एक वो शहाना सा अंदाज भी तो होता है, एक मौजे सी फीलिंग भी तो होती है। बस तख्त के ऊपर ना सिर्फ एक प्रॉब्लम होती है कि उसके ऊपर टेक नहीं होती। और अल्लाह सुबहाना ताला जन्नत में जब भी तख्तों का तस्करा करता है ना, वहां पे क्या, वहां पे तकियों का भी और उसके पीछे बैक की सपोर्ट का भी तस्करा करता है। और फिर अल्लाह सुबहाना ताला यहाँ पर अगर हम देखें शादियों और ब्याहों पे, कई दफा वो सीटिंग अरेंजमेंट ऐसे होती है जैसे वो कुर्सियां लगी हुई आगे पीछे, आगे वाला पीछे वाले से मुड़ मुड़ के बात नहीं कर सकता। यहाँ पर तख्त के आमने सामने सारे एक दूसरे के सामने गप शप रौनक, कितना कंफर्टेबल जोन है। तकियों पर तकिया लगाए हुए महरानियां शहजादियां बन के बैठी होंगी, और हम खूबसूरत आंखों वाली हूरों से उन्हें ब्याह देंगे। जो लोग ईमान लाए और उनकी औलादें भी किसी दर्जे में ईमान ला के उनके नक्शे कदम पर चली है ना, उनको, उसकी औलाद को भी हम जन्नत में उनके साथ में ला देंगे और उनके अमल में कोई घाटा उनको नहीं देंगे। सब अहले ईमान के अहले खाना को अल्लाह वहां जमा कर देगा। हदीस में हमें पता चलता है कि जन्नत के ऊपर वाले दर्जे, आपको पता है ना 100 दर्जे जन्नत के ऊपर वाले दर्जे में एक शख्स होगा और वो अपने नीचे वाले दर्जे वाले रिश्तेदार के साथ, अपने किसी कराबतदार के साथ मिलने की ख्वाहिशमंद करे होगा, तो अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से उस नीचे वाले दर्जे को भी ना ऊपर वाले दर्जे में भेज दिया जाएगा, क्योंकि जन्नतियों के लिए तो वलहुम्मा यश्तहून है, जो वो चाहेंगे उन्हें मिलेगा। अल्लाह अल्लाह इन आयात को हमारे दिलों में, इनको हमारी दिलों में रच बस जाए ये आयात। अल्लाह हमारी आंखों का सुरमा बना दे इन आयात को, हमें पुख्ता ईमान अता फरमा दे, और अल्लाह अपने अगले पिछलों के साथ जन्नत में मिलने का जौक, लगन, तड़प और शौक अता फरमा दे। हर शख्स अपने कसब के इवज रहना, यानी जहन्नुम से अपने आप को निजात दिलाने के लिए क्या जरूरी है, तुम्हारे हाथों की कमाई जरूरी है। हम उनको हर तरह के
फल और गोश्त, जिस चीज को उनका जी चाहेगा ना, वो खूब दिए ही चले जाएंगे। वहां वो एक दूसरे से जाम लपक लपक कर ले रहे होंगे। ये कोई छीना झपटी या कोई लड़ाई नहीं है, कोई लूट मार की झपटी नहीं है। ये क्या है? ये प्यार की नोक झोंक की, जैसे लाड में ये मैंने ले लिया, वो तुमने ले लिया, मोहब्बतें ही मोहब्बतें और एंटरटेनमेंट है और दिल लगी है, जिसमें ना ज्यादा गोई होगी और ना बदकिरदारी होगी। और उनकी खिदमत में वो लड़के दौड़ फिर रहे होंगे जो उन्हीं के लिए मखसूस हैं। ये लड़के कौन से होंगे जो जन्नत के खादिम हैं? ये हमें पता चलता है कि हदीस में आता है कि जो मुश्रिकीन के जो बच्चे मुश्रिकीन के अभी बालिग होने से पहले ही फौत हो गए होंगे ना सहरे, उनसे तो कोई उनका मुआवजा नहीं होगा क्योंकि बलूग से पहले फौत हो गए, तो उनको जन्नत में इन खादिमों की शक्ल में दाखिल कर दिया जाएगा। गोया सर्वेंट क्राइसिस जो है ना, वो भी जन्नत में नहीं है। उनके खिदमत गुजार वो लड़के दौड़ फिर रहे होंगे जो उन्हीं के लिए मखसूस होंगे। ऐसे खूबसूरत जैसे छुपा के रखे हुए मोती, अब ये जन्नती उन महफिलों में तकिए लगा के बैठे हुए हैं और आपस में कॉन्वर्सेशन और गप शप लगा रहे हैं। ये लोग आपस में एक दूसरे से दुनिया के हालात के बारे में पूछेंगे, अच्छा तुम जन्नत में पहुंची हो, तुम क्या करती थी, तुम्हारा क्या रवैया था, तुम्हारी वहां पे क्या सरगर्मियां थी। हाँ, वहां के हालात पूछेंगे, जैसे फैमिली गेट टूगेदर में अपनी पुराने जमाने की बातें होती है ना, वो ये कहेंगे हम पहले अपने घर वालों में डरते हुए जिंदगी गुजारते थे, यानी बेखौफ नहीं थे हम। सिर्फ ये नहीं कि हम बाहर लोगों के दरमियान फिरते थे और बाहर के लोगों के सामने हम बड़े अखलाक और पोलाइट और रिफाइंड और बड़े हॉस्पिटेबल होते थे, लेकिन घर के अंदर जो है हम बद अखलाकी और बद कलामी और बद जबानी और करख्तगी का मुजाहरा करते थे। नहीं, हम जहां पे भी होते थे ना, हमारा मामला क्या होता था, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर डर करते थे। अपने घर के अंदर भी जहां हमें कोई नहीं देख रहा होता था, हमें कोई नहीं जान रहा होता था, सिर्फ अहले खाना के अंदर भी रहते हुए हम अल्लाह से डर डर के अपने अखलाक, अपने मामलात, अपने रवैये, अपनी निगाहें, अपने लहजों को भी दुरुस्तगी करते थे। आखिरकार अल्लाह ने किनको, जो हर जगह पे डर डर के जिंदगी गुजारते थे, अल्लाह दो खौफ और दो बेखौफियां नहीं ना जमा करेगा। आखिरकार अल्लाह ने हम पर फजल फरमा दिया और हमें झुलस देने वाली हवा के अजाब से बचा लिया। हम पिछली जिंदगी में उससे दुआएं मांगते थे, अब पता चला जन्नत में कौन से लोग जाएंगे। एक तो वो जो अल्लाह के साथ हर हर जगह पे डर के खौफ ज़दा अल्लाह से होके लोगों के सामने है, घर के अंदर है, बाहर है, अंतर है, जहां भी अल्लाह के तकवा की हालत में रहते थे, और दूसरे कसरत से अल्लाह से दुआएं मांगते थे, वो वाकई बड़ा मोहसिन और रहीम है। बस नसीहत किए जाओ अपने रब के फजल से, ना तुम काहिन हो ना तुम मजनू हो। क्या ये लोग कहते हैं ये शख्स शायर है जिसके हक में हम गर्दिश अयाम का इंतजार कर रहे हैं? उनसे कहो अच्छा इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करता हूँ। क्या उनकी अकलें उन्हें ऐसी बातें बनाने का कहती हैं, या दर हकीकत ये दुश्मनी में हद से गुजरे हुए लोग हैं? क्या ये कहते हैं कि इस शख्स ने कुरान खुद घड़ लिया है? असल बात ये है कि ये ईमान लाना ही नहीं चाहते। अगर ये अपने इस कॉल में सच्चे हैं ना, तो इसी शान का एक कलाम तो बना के लाएं। ये जो चैलेंज है ना कि कुरान जैसा एक कलाम बना के लाओ, ये कुरान में 5 दफ़ा अल्लाह सुबहाना ताला ने किया है, 4 दफ़ा मक्की सूरतों में और 1 दफ़ा मदनी सूरत में सूरा बकरा में। तरतीब के हवाले से तो ये चैलेंज कुरान में अब आखिरी दफ़ा आया है, लेकिन नजूली एतबार से ये चैलेंज पहली दफ़ा था। सबसे पहली दफा ये अल्लाह ने इस आयत में सूरा तूर में ये चैलेंज किया था। ये नजूली तौर पर सबसे पहले आया है, लेकिन कुरान की तरतीब में ये आखिरी है। सूरा बकरा में जो चैलेंज है वो नजूली एतबार से सबसे आखिर में आया था, लेकिन तरतीब के एतबार से सबसे पहला है। 1400 सालों से ये चैलेंज मौजूद है, लेकिन आज तक कुरान जैसी कोई आयत ना बना सका है और ना बना सकेगा। ये अल्लाह का कलाम है। हदीस के अल्फाज हैं कि खालिक के कलाम को मखलूक के कलाम पर बिल्कुल वही फौकियत है जो खालिक को मखलूक पर। और अरब के लोग तो समझते थे इसकी हक्कानियत को और इसके इस कलाम की सिफात को। वो एक बहुत बड़ा शायर था ना, जब सूरा कौसर नाजिल हुई थी तो उसने पूरी सूरा कौसर पढ़ी और एंड में उसने क्या कहा, मा हाजा कलामुल बशर, ये किसी बशर का कलाम नहीं है। क्या ये किसी खालिक के बगैर खुद ही पैदा हो गए या खुद अपने खालिक हैं या जमीन और आसमानों को उन्होंने पैदा किया? असल बात है कि ये यकीन ही नहीं रखते। क्या तेरे रब के खजाने उनके कब्जे में हैं या उन पर उन्हीं का हुक्म चलता है? क्या इनके पास कोई सीढ़ी है जिससे चढ़कर ये आलम बाला की सुनगुन लेते हैं? इनमें से जिसने सुनगुन ली है वो लाए कोई खुली दलील? क्या
अल्लाह के लिए तो बेटियां और तुम लोगों के लिए बेटे हैं, क्या तुम उनसे कोई अजर मांगते हो कि जबरदस्ती की पड़ी हुई चट्टी के बोझ तले दबे जा रहे हैं? क्या उनके पास गैब के हकायक का इल्म है कि उसकी बिना पर ये लिख रहे हैं? क्या ये कोई चाल चलना चाहते हैं? अगर ये बात है तो कुफर करने वालों पर उनकी चाल उल्टी पड़ेगी। क्या अल्लाह के सिवा किसी और को माबूद रखते हैं? अल्लाह पाक है उस शिर्क से जो ये लोग कर रहे हैं। ये लोग आसमान के टुकड़े भी गिरते हुए देख लेंगे ना तो कहेंगे ये बादल हैं जो उमड़ते चले आ रहे हैं। बस ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हें उनके हाल पे छोड़ दो, यहाँ तक कि अपने उस दिन को पहुंच जाएं जिसमें ये मार गिराए जाएंगे, जिस दिन ना उनकी अपनी कोई चाल उनके काम आएगी और ना ही कोई उनकी मदद को आएगा। उस वक्त के आने से पहले ये जालिम, उस वक्त के आने से पहले भी जालिमों के लिए एक अजाब है, मगर इनमें से अक्सर जानते नहीं। तो फिर क्या करो, अपने रब का फैसला आने तक सबर करो। तुम हमारी निगाह में हो और जब तुम उठो तो अपने रब के हम्द के साथ उसकी तस्बीह करो, रात को भी उसकी तस्बीह करो, सितारे जब पलटते हैं उस वक्त भी। ये जो अल्लाह सुभान ताला ने फरमाया कि जब तुम उठो तो उसकी तस्बीह करो, तो मुख्तलिफ मौकों पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो जब हुक्म दे दिया जाता था तो फिर वो तो उसकी इताअत करते हुए नजर आ रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म के हवाले से मुख्तलिफ जगहों पर उठते वक्त आपने तस्बीह का तरीका इख्तियार किया और मसनून दुआएं तस्बीह के लिए हमारे लिए भी सुन्नत की शक्ल में कायम की। मसलन सो के उठते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादा मा मातना व इलैहिन नुशूर, अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा तस्बीह का। खाने से उठते वक्त फिर वो खाना खाने की दुआ अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें भी खाने की दुआ में अल्लाह की तस्बीह। इसी तरह जब आप किसी सवारी पर बैठने के लिए उठते थे तब भी आप अल्लाह की हम्द व सना और अल्लाह की बुजुर्गी और अल्लाह की किबरियाई का बयान करते थे। फिर जब आप खुतबा इशाद करते थे, कुरान हदीस की तालीम की महफिल के लिए उठते थे, तब अल्लाह सुभान ताला की तस्बीह। और हम भी क्लास से पहले नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम या अल्लाह की कोई और तस्बीहात के साथ आगाज करते हैं। फिर कुरान की तालीम की नशिस्तों या जिक्र की महफिलों में उठने से पहले, इनको बर्खास्त करने से पहले भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मसनून दुआएं हैं। फिर इसी तरह अगर हम देखें तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रकू से उठते वक्त भी तस्बीह है, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी। और ये तो कितनी प्यारी सी तस्बीह है, लोग तो छोटा सा हिस्सा अदा करके खत्म कर देते हैं, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द, यहां तक कह के खत्म कर देते हैं। और इसका मतलब क्या, अल्लाह ने मेरी तस्बीह सुन ली, अल्लाह ने मेरी हम्द ना सुन ली और अल्लाह तेरे लिए तारीफ है। तारीफ क्या है वो हम करते ही नहीं है, तारीफ क्या है वो हम करते ही नहीं है। और ये जो आगे वाला कलमात हैं हमदन कसीरन, इसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात में किसी को ये कहते हुए सुना तो आपने सलाम फेरने के बाद पूछा कि ये कलमात किसने कहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बताया गया तो आपने फरमाया एक कसीर तादाद फरिश्तों की इन कलमात के अजर लिखने के लिए लपक रही थी। तो लिहाजा उठो, रकू से उठो, सजूद से उठो, तो उस वक्त तमाम मौकों पर तस्बीह का तस्करा यहाँ पे बताया जा रहा है। और फिर ये कि जब तुम तस्बीह करो रात को, सोते वक्त भी ये सारी दुआएं हैं और सुबह के वक्त में भी, तो ये सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए फिर इस आयत के हवाले से हम सब के लिए मुख्तलिफ मौक़ों के लिए मसनून दुआएं रख दी हैं ताकि इन तमाम मौक़ों पर हम तस्बीह करने वाले बन जाएं। अल्लाह सुबहाना ताला हम सबको जाकिर जबान, शाकिर दिल, साबिर जिस्म और हमें और हमारी औलादों को सभी को दीन के मददगार बेहतरीन अजवाज अता फरमा दें। सदकुल्लाहुल अज़ीम। सूरा अन्नजम मक्की सूरत है, 3 रकुआत, 62 आयात, तरतीब के एतबार से 53rd नंबर पर आने वाली सूरत है। और इसका नाम इस हवाले से कि वन नजम, अल्लाह सुबहाना ताला ने कसम खाई है उस हवाले से इसका नाम। और ज़माना नज़ूल अगर देखा जाए तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला मुत्तफ़िकुन अलैह हदीस में फरमाते हैं कि अव्वल सूरतिन, सबसे पहली सूरत जिसमें आयत सजदा नाजिल की गई थी वो कौन सी थी, वो सूरह नजम थी। ये पहली सूरत है जिसमें आयत सजदा नाजिल की गई थी और इसके पीछे एक वाक्या भी है। रावी कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना मस्जिद हराम खाना काबा के सहन में मुताफ में थे और आप सूरह नजम की तलावत कर रहे थे और आपके इर्द गिर्द कुछ सहाबा इकराम भी थे और मुश्रिकीन मक्का की भी एक बहुत बड़ी तादाद वहां पर मौजूद थी, उसमें सरदार भी थे, उसमें रूसाए मक्का भी थे। आपने जब सूरह नजम का सिलसिला शुरू किया, बहुत छोटी छोटी आयात और बड़ी इफेक्टिव
इंफॉर्मेटिव और बहुत पुरतासीर सा कलाम है सूरह नजम का। आपने सूरह नजम का तलावत का सिलसिला जब शुरू किया तो वो सारे का सारा मजमा जो है ना, वो दम बखुद जिसे कहते ना स्पेल बाउंड आपकी तलावत सुन रहे थे। और जब आयते सजदा आई, आप सजदे के लिए झुके, तो क्या हुआ, ये सारे के सारे मुशकीन ऐसे जैसे मशहूर नहीं हो गए हुए थे, ऐसे जैसे मसमराइज नहीं थे, वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते वो भी सब सजदे में चले गए। और सबके सब ने सजदा किया, बड़े बड़े सरदारों ने, बड़े बड़े रईसों ने भी सजदा कर लिया। सिर्फ हमें पता चलता है उमैया बिन खलफ जो है ना, ये रह गया था, बड़ा ही जिद्दी और ढीठ था। और इसने भी पता है क्या किया, इसने देखा जब सारे सरदारों ने, कुरैश ने कैद कर लिया और मैं सिर्फ रह गया हूं, तो इसने भी जमीन से मिट्टी उठा के ना अपनी पेशानी पर लगाई। उसने कहा कि नहीं, मैंने भी सजदा किया था। और फिर जब ये एक बात उर्फ़े आम में फैल गई कि ये लोग मुशकीन मक्का भी सब सजदा रेज हो गए और झुक गए हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस आयत और तलावत पर, तो ये जब खबर फैल गई कि वो भी गोया दायरा इस्लाम में और अल्लाह की वहदानियत को कबूल कर लिया, तो इससे पहले वो हिजरत हबशा हो चुकी थी और बहुत एक बड़ी सी तादाद मुसलमानों की हबशा हिजरत कर गई। वहाँ पर जब मुसलमानों को पता चला कि मुशकीन भी सजदा रेज हो गए और अल्लाह की वहदानियत को उन्होंने तस्लीम कर लिया, तो उनमें बहुत से लोग हबशा से वापस भी आ गए। ये तो अपना ईमान बचा आने के लिए गए थे ना, वापस आए, लेकिन फिर वही जिद की जिद। मुशकीने मक्का ने कहा कि हम अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि हम उनके रब के आगे कहां झुके थे, हम तो सिर्फ इसलिए सजदा रेज हुए थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी देवियों का, लात का, मनात का, उज्जा का नाम लिया था और हमारा ख्याल था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आगे सजदा रेज हो रहे हैं। हालांकि ऐसी बिल्कुल कोई बात नहीं, आयत आएगी लात और मनात की तो आपको पता चलेगा कि उसके आगे सजदा नहीं था। लेकिन बहरहाल इन्होंने फिर जवाज किया और उन्होंने कठोरती की और वो ही अपने तकब्बुर और जिद पर जमे और डटे रहे। तो ये वो सारा वाक्या, इंशाल्लाह हम इसके कलाम को इस हवाले से पढ़ेंगे कि पता चले कि कैसा इसका एक सहर का अंदाज था जिसने मुशकीने मक्का को भी सजदे पर माइल कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कसम है तारे कि जब वो गरूब हो गया, तुम्हारा रफीक ना भटका है ना बैका, ये तराजात थे ना आप पर, वो अपनी ख्वाहिशात नफ्स से नहीं बोलता। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरह नजम की आयत नंबर 3 और 4 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बोलने और आपके अमल का जरिया वही इलाही को बताया जा रहा है। अल्लाह फरमा रहा है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। फरमाया जा रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार, आपकी गुफ्तार, आपकी बातचीत, आपके अमल अपनी मर्जी से नहीं है। आप अपनी मर्जी से, अपनी रजा से, अपनी ख्वाहिश से नहीं बोलते। आपके बोलने के पीछे वही इलाही का एक जरिया होता है। ये बात मैं आपको पीछे बता चुकी हूं लेकिन अगर दोहरा लीजिए, वही एक तो वो वही थी जो आपके कल्बे मुबारक में हिफ्स करवा दी जाती थी। ये वो वही है जो कुरान की आयात की वही है, इसे वही मतलू या वही मतलू कहा जाता है, जिसको कुरान में मैं और आप पढ़ते हैं। इसके अलावा वही वही जो मतलू वही नाजिल होती थी, उसकी वजाहत, उसकी तशरी और तौजी हजरत जिब्राइल अल्लाह सुबहाना ताला के वही के अल्फाज में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाते थे। ये वही जो वही मतलू की तशरी और तौजी के लिए आती थी, ये हम तक डायरेक्टली कुरान की आयात की शक्ल में नहीं पहुंची। इसे वही गैर मतलू कहा जाता है या वही खफी कहा जाता है। ये जाहिर नहीं हुई, ये छुपी हुई शक्ल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये वही के अल्फाज आते थे। ये वही गैर मतलू या वही खफी हम तक कैसे पहुंची, आपने बोलकर हदीस के जरिए या आपने अमल करके सुन्नत के जरिए हम तक ये वही गैर मतलू या वही खफी पहुंचाई। गोया ये बात ज़हन नशीन कर लीजिए अच्छी तरह, हदीस और सुन्नत का जरिया वही इलाही है। हदीस और सुन्नत का जरिया वही इलाही है। अल्लाह ने अपने वही और अपने जिक्र की हिफाजत का जिम्मा लिया था, इसलिए हदीस भी महफूज है, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी महफूज है। और फिर जरा सा ये भी तो सोचिए, ये कैसे हो सकता था कि वो रब जिसने कुरान की हिफाजत का जिम्मा लिया है, उसने नमूना कुरान की हिफाजत को छोड़ दिया हो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमूना कुरान थे, उनकी हदीस भी महफूज है, उनकी सुन्नत जो सही हदीस से साबित है वो महफूज है। अल्लाह हमें मोतरजीने हदीस और मुनकरीने हदीस को ये जवाब देकर उनको कायल करने की तौफीक अता फरमाए। वो तो एक वही है जो उस पर नाजिल की जाती है, और फिर इसके बाद वो वही के नाजिल की जाने की कैफियत और वो मुलाकात हजरत जिब्राइल की, उसका तस्करा 2 मौकों पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल को उनकी असली हालत में देखा। एक फतरतुल वही का पीरियड,
पीरियड जब कुछ देर के लिए वही रोक दी गई थी बिल्कुल इब्तदाई पीरियड ऑफ वही में, उसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा था आसमान पर एक कुर्सी पर आप तशरीफ फरमाते और आपने फरमाया कि हज़रत जिब्राईल के पर जमीन से लेकर आसमान तक थे, और दूसरे मौके पर शब मेराज के मौके पर देखा जहाँ बताया गया कि हज़रत जिब्राईल के 600 पर मजकूर किए गए। तो उन मुलाकातों का और उस दीदार का तस्करा, उसे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक जबरदस्त कुव्वत वाले ने, कौन है जिब्राईल अलैहिस्सलाम है जो फरिश्तों के सरदार हैं, जबरदस्त कुव्वत वाले ने तालीम दी है, जो बड़ा साहिब हिकमत है वो सामने आ खड़ा हुआ, जब वो बालाई उफक पर था फिर करीब आया फिर मुअल्लक हुआ यहाँ तक कि दो कमानों के बराबर या उससे कुछ कम फासला रह गया, तब उसने अल्लाह के बंदे को, किस को, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वकी पहुँचाई, जो वकी भी उसे पहुँचानी थी, नजर ने जो कुछ देखा दिल ने, उसने झूठ नहीं मिलाया। अब क्या तुम उस चीज पर उससे झगड़ते हो जिसे उसने आंखों से देखा था? फिर एक दूसरी मर्तबा उसने सिदरतुल मुंतहा के पास देखा, जिसके पास ही जन्नतुल मावा है, उस वक्त सिदरा पर छा रहा था, जो कुछ उस पर छा रहा था निगाह ना चुंधियाई ना हद से मुतजाविज हुई, और उसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। शबे मेराज पर हजरत जिब्राइल को देखना और शबे मेराज पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या देखा, लकद रा मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शबे मेराज पर अल्लाह सुभान ताला, ये उनके नूर की तजल्ली नहीं, अल्लाह सुभान ताला के अलावा अल्लाह की निशानियों को देखा, आयातिल कुबरा को देखा गया, अल्लाह की बड़ी निशानियों को देखा गया। ये वही तस्दीक है जो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने भी पूछा गया था कि क्या शबे मेराज पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुभान ताला को देखा था, तो हजरत आयशा ने फरमाया था कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए इस बात से कि तुमने इतनी बड़ी बात कह दी, और उन्होंने फिर यह आयत पढ़ी सूरह नजम की और फरमाया कि नहीं, उन्होंने अल्लाह की निशानियों को देखा था, जन्नत जहन्नुम ये सब मुशाहिदात कराए गए थे। अब जरा बताओ तुमने कभी उस लात और उस उजा और उस तीसरी देवी मनात की हकीकत पर गौर किया? मुझे बताएं यहाँ पर कोई सजदे का तस्वुर आ रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आगे सजदा कर रहे हैं या उनकी सिफात को मान रहे हैं बहसियत कोई माबूद के? कोई ऐसी बात नहीं। क्या बेटे तुम्हारे लिए और बेटियां खुदा के लिए? ये तो बड़ी धांधली की तकसीम है, दरअसल ये कुछ नहीं है मगर चंद नाम है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए, अल्लाह ने इनके लिए कोई सनद नाजिल नहीं की। हकीकत यह है कि ये लोग महज वहम और गुमान की पैरवी कर रहे हैं और ख्वाहिशात नफ्स के मुरीद बने। अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दन वाइज़ना मिन शुरूर अनफुसना, अल्लाह हमें नफ्स की गुलामी से बचा ले, नफ्स के शर से बचा ले। हालांकि उनके रब की तरफ उनके पास हदायत आ चुकी है, इंसान जो कुछ चाहे उसके लिए वही हक है, दुनिया और आखरत का मालिक तो अल्लाह है। जमीन आसमानों में कितने फरिश्ते हैं, उनकी सिफारिश कुछ भी काम नहीं आ सकती जब तक कि अल्लाह किसी ऐसे शख्स के हक में उसकी इजाजत ना दे जिसके लिए वो कोई अर्जदाश सुनना चाहे और उसको पसंद भी करे। पता है ना, मैंने आपको बताया था कि क़यामत के दिन सिफारिश कौन करेगा, कब करेगा, किसकी करेगा, किस मामले में करेगा, किस हद की करेगा, ये क्या है, ये अल्लाह के हुक्म और मर्जी से होगा। मगर जो लोग आखिरत को नहीं मानते वो फरिश्तों को देवियों के नाम से मौसूम करते हैं, हालांकि इस मामले में कोई इल्म नहीं, वो महज गुमान की पैरवी कर रहे हैं और गुमान हक की जगह कुछ भी काम नहीं दे सकता। बस जो शख्स हमारे जिक्र से मुँह फेरता है और दुनिया के सवाय जिसे कुछ और मतलूब ही नहीं है उसे उसके हाल पर छोड़ दो, इन लोगों का बस इल्म कुछ ही है, ये बात तेरा रब भी ज्यादा जानता है कि उसके रास्ते से कौन भटक गया और कौन सीधे रास्ते पर है। आसमान और जमीन की हर चीज का मालिक अल्लाह है, ताकि अल्लाह बुराई करने वालों को उनके अमल का बदला दे और उन लोगों को अच्छी जजा से नवाज दे जिन्होंने नेक रवैया अख्तियार किया, जो बड़े बड़े गुनाहों और खुले खुले कभी अफाल से परहेज करते हैं, इल्ला ये कि कसूर उनसे सरजद हो जाए। यहाँ पर कहा जा रहा है कि यजतनिबूना कबायरिल इस्म, कबीरा गुना, पीछे भी बात हो चुकी है लेकिन एक दफा अगर फिर दोहरा दूं ताकि ये चीज जहन नशीन हो जाए, कबीरा गुनाहों के हवाले से कोई ज़रूरी नहीं है कि एक पूरी की पूरी कबीरा गुनाहों की फहरिस्त हमारे पास हो और तभी हमें पता चले कि कबीरा गुनाह कौन से। कबीरा गुनाह लेबल करने के लिए एक बेसिक वर्किंग डेफिनेशन ज़रूरी है। कोई भी कुरान और हदीस में किसी भी अमल के लिए जब पांच बातें कह दी जाती है, यानी इन पांचों में से कोई एक बात कह दी जाती है, तो वो गुनाह कबीरा गुनाह होता है। मसलन अगर हम देखें
अगर किसी चीज़ के लिए हराम के अल्फाज आ जाएं, किसी चीज़ के लिए हदूदुल्लाह के अल्फाज आ जाएं, किसी गुनाह के काम के लिए जहन्नुम की वईद आ जाए, या किसी गुनाह के काम के लिए लानत के अल्फाज आ जाए, कुरान में आए या हदीस के, हराम के हदूदुल्लाह के, लानत के, जहन्नुम की वईद, हदीस और कुरान में ये चारों में से कोई एक आ जाए, या पाँचवा किसी काम के करने वाले के लिए, अगर अल्लाह ने कुरान में या हदीस में ये हमें बता दिया कि इस काम के करने वाले को अल्लाह ना उससे बात करेगा, ना देखेगा, ना गुनाहों से उसको पाक करेगा, ला युकल्लिमुहुमुल्लाह वला युज़क्कीहिम, ये अगर अल्फाज आ गए कुरान या हदीस में तो वो भी कबीरा गुनाह है। और आगे चलने से पहले ये भी जहन नशीन कर लीजिए कि इसके अलावा बाकी तो सगीरा हैं, लेकिन अगर सगीरा को भी जिद और ढिटाई के साथ इंसान पूरे तकब्बुर के साथ जानते बूझते करता रहे आदि बन के, तो वो भी कबीरा बन जाते। अल्लाह हमें कबीरा गुनाहों से बचने और रब को राजी करने का तरीका सीखने की तौफीक अता फरमा। बिलाशुबा तेरे रब का दामिन मगफरत बहुत वसी है, वो तो तुम्हें उस वक़्त से खूब ही जानता है जब उसने ज़मीन से तुम्हें पैदा किया था और जब तुम अपनी माओं के पेटों में भी जनीन थे। बस अपने नफ्स की पाकी के दावे ना किया करो, वही जानता है कि वाकई मुत्तकी कौन है। तुमने उस शख्स को देखा जो राह खुदा से फिर गया, थोड़ा सा देखकर रुक गया। हमें बताते हैं मुफसरीन के ये आयत वलीद बिन मुगैरा के हक में है। क्या उसके पास गैब का इल्म है? वो हकीकत को देख रहा है? क्या उसे उन बातों की कोई खबर नहीं पहुंची जो मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में बयान हुई है, जिसमें वफा का हक अदा किया था? ये क्या बात नहीं पहुंची? ये कि कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। कुरान में बहुत दफा यह आयत आई है, ला ताज़िरु वाज़िरतन विज़रा उख़रा, कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। ये हकीकत है। अरे दुनिया की जिंदगी में कौन दूसरे का बोझ उठाता है? क्या दुनिया में कोई बोझ बांटता है? कोई गम का बोझ तक तो बांटता नहीं है। हाँ, अपनी अम्मा, अपनी प्यारी लाडली अम्मा या सास का वजन बढ़ जाते और वो बेड रिडन हो जाती है, उसको दो दफा उठाना बिठाना पड़ जाता है, तो बच्चे जो है वो रोने पीटने लगते हैं और कहते लगते हैं दो मन की लाश को कौन उठाए। दुनिया में तो कोई बोझ उठाता नहीं। अरे अपने जिस्म के घुटने वजन बढ़ जाता है तो अपने घुटने अपना वजन देने से उठाने से जवाब दे देते हैं, इनकार कर देते हैं। कौन बांटता फिरता है बोझ? कयामत के दिन तो वो बोझ भी गुनाहों का बोझ होगा, गंदा बदबूदार बोझ कौन बांटेगा? और फिर ये बोझ जिसके पास है उसके गुनाहों का पलड़ा झुक गया तो जहन्नुम में कोई नहीं उठाएगा। अपने अपने बोझ उठाने होंगे, कोई बोझ नहीं उठाएगा। याद रखिएगा, कयामत के दिन गुनाहों को जिस्म और वजन मिल जाएगा। रोज इसको रात को सोने से पहले अपना मुहासबा कर लिया करें, सोच लिया करें कि आज मैंने वो जो बड़ी सी एक जंबेल है ना, थैला है अमाल नामे का, आज मैंने उसमें गुनाहों के कितने पत्थर डाले, कितने सगीरा छोटे और कितने कबीरा बड़े पत्थर डाले। आज कई रोज रात को सोच लिया करें कि आज ही मैंने जितने पत्थर डाले मैं आज अपने इन कमजोर कंधों पर उठाने की ताकत रखती हूँ। फिर हफ्ते के बाद वीकेंड पे जरा फुर्सत से बैठा करें कि इस हफ्ते में मैंने उस जंबेल के अंदर जितने गुनाह डाले मेरे कंधों में उन बोझों को उठाने की कसरत ताकत है। 1000 साल मैदाने खशर मैंने उन बोझों को उठा के अपने कंधे पर फिरना है, मेरे पास ताकत है? इसलिए रोज रात को सोने से पहले ना अपने दिल का मुहासबा किया करें, अपने दिल का मुहासबा किया करें। हदीस के अल्फाज है ना कि सुनो, जिस्म में एक टुकड़ा है, जब वो ठीक रहता है तो सारा जिस्म ठीक रहता है, और जब वो खराब हो जाए तो सारा जिस्म खराब हो जाता है। सुन रखो, वो दिल है। रोज रात को सोते वक्त अपने आप को कटहरे में खड़ा किया करें, अपने दिल का मुहासबा किया करें, कड़ा बेलाग मुहासबा किया करें। अपने आप को कोई झोल और लाग लपट मत दिया करें, और अपने दिल के अंदर कुछ गंदे जज्बात, तकब्बुर तो नहीं आया था आज मेरे दिल में, अपने अपने से किसी को लुक डाउन करके हकीर या अपने आप को वन अप समझ के सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स या तकब्बुर का शिकार तो नहीं हुई थी आज, मैं किसी से जेलिस या हसद का शिकार तो नहीं हो गई आज, मैंने किसी से कड़वे कसैले जज्बात, कीना, बुगस, नफरतें, कदूरतें तो अपने दिल में नहीं पाल ली थी, और आज मैंने कहीं वो लस्ट ऑफ मनी और वो माल के गंदे रिलेटेड जज्बात, हिरस, हवस, तमा, लालच, बुखल जैसे गंदे जज्बात तो नहीं मेरे दिल में ग्रो करते रहते, और फिर मैंने हराम चीजों की ख्वाहिशें और तमन्नाएं और आरजुएं तो अपने दिल में आज नहीं पाली। रोज अपने दिल का मुहासबा किया करें, और फिर रो के नदामत से इन गुनाहों के धब्बों को धो के इस्तग़फ़ार करके, अल्लाह से इस्लाह का वादा करके, अल्लाह से इस्लाह की मदद मांग के रोज रात को सोया करें, ताकि आज का आमाल नामा साफ हो जाए और मेरा
वाला दिन मेरे गुजरे हुए दिन से बेहतर हो जाए और ये कामयाबी का नुस्खा हम सब की जिंदगी में राइज हो जाए। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब बे यसीरा। और वो जो कहते हैं ना, नमाज पढ़ें इससे पहले कि नमाज पढ़ी जाए और हिसाब लें इससे पहले कि हिसाब लिया जाए। कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। وَلَيْسَ لِلْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَى। और ये कि किसी इंसान के लिए वो नहीं है, कुछ भी नहीं है मगर वो जिसकी उसने सही की। हर एक को वही मिलेगा जो उसने किया, हर एक को वही अंजाम मिलेगा, वही सजा और जजा भुगतनी पड़ेगी, वही इनामात मिलेंगे जो उसने खुद किया। अपना अपना कसब, अपने अपने हाथों की कमाई। सूरह बकरा में भी आता है, बारहा कुरान में अभी आता है, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। कोई निजात का जरिया नहीं बनेगा, किसी करीबी से करीबी रिश्तेदार की नेकियां काम नहीं आएंगी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी क्या बच गई थी दुनिया के अजाब से? हजरत नूह अलैहिस्सलाम जैसे उलुल अजम नबी ने क्या अपने बेटे को अजाब दुनिया के अजाब से बचा लिया था कि आखिरत के अजाब से बचा लेंगे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबू तालिब ईमान नहीं लाए थे, आपने अपनी पुप्पी को कह दिया, सफिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुप्पी, अपने आप को जहन्नुम की आग से बचा लो, मैं तुम्हारा कुछ नहीं कर सकता। या फातिमा इनकजी नफ्स की मिनन नार फा इन्नी लामलको मिन अल्लाह की शैया। ए फातिमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म का टुकड़ा है, तुम अपने आप को जहन्नुम की आग से बचाने के लिए कुछ कर लो, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता सवाए कि तुम्हें मुतनब्बे कर सकता हूं। हर एक को वही मिलेगा जो उसने किया। और फिर वैसे इस आयत से ईसाले सवाब का तसव्वुर भी समझ आता है। ईसाले सवाब का ये नेकियों का एक से दूसरे का मुंतकिल होना, कुरान की ये आयत भी और कुरान हदीस के हवाले से भी हमें पता चलता है कि ईसाले सवाब के हवाले से जिस्मानी इबादत एक से दूसरे तक मुंतकिल नहीं होगी। वो जिस्मानी इबादत चाहे नवाफिल हैं, कुछ जिक्र है, कुछ तस्बीहात हैं, कुरान की तलावत है, जिस्मानी इबादत जो है वो एक दूसरे से इबादत एक दूसरे तक मुंतकिल नहीं होंगी। हाँ, माली इबादत, वो सदका है, खैरात है, जक़ात है, कोई भी जिस्मानी इबादत है। और वैसे भी जैसे हज के अंदर जिस्मानी माली दोनों कॉम्पोनेंट्स हैं, हज बदल का भी तस्वुर है, लेकिन माली इबादत तो एक दूसरे तक मुंतकिल होती हैं। जिस्मानी इबादत का एक दूसरे तक मुंतकिल होने का तस्वुर कुरान और हदीस से साबित नहीं। अल्लाह सुबहाना ताला हमें एक दूसरे के लिए सबसे बढ़ के जो नेमत चीज तक एक फौज शुदगान तक मुंतकिल होती है वो बख्शिश की दुआ है। अल्लाहुम्मा फिर लहुम वरहम हम वआफिहिम। अल्लाह सुबहाना ताला हमारे फौज शुदगान पर रहम फरमा, अल्लाह उन पर रहम फरमा, अल्लाह उनको आफियत में अपने करम में रख, अल्लाह उनकी बेहतरीन मेहमान नवाजी फरमा, अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत के बाग बना दे, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमा कि उनको अपनी सालहीन की सफ में शामिल फरमा दे। और ये कि उसकी सही अनकरीब देखी भी जाएगी और उसकी पूरी जजा उसे दी भी जाएगी। और ये कि आखिरकार पहुंचना तो तेरे रब ही के पास है। और ये कि उसी ने हंसाया, उसी ने रुलाया, और ये कि उसी ने मौत दी, उसी ने जिंदगी बख्शी, उसी ने नर और मादा का जोड़ा पैदा किया एक बूंद से जब वो टपकाई जाती, और ये कि दूसरी जिंदगी बख्शना भी उसी के जिम्मे, और ये कि उसी ने गनी किया जायदाद बख्शी, और यही और ये कि वही शेरा का रब भी है, और उसी ने आदे उला को हलाक किया, समूद को ऐसा मिटाया कि उनमें कोई बाकी भी ना छोड़ा, और उनसे पहले कौम नूह को भी तबाह किया क्योंकि वो थे ही सख्त जालिम और सरकश, और ऊंधी गिरने वाली बस्तियों को भी उठा फेंका, फिर छा दिया उन पर जो कुछ तुम जानते हो कि क्या छा दिया, पस से मुखातिब अपने रब की किन किन नेमतों का तू शक करेगा। अल्लाहुम्मा जालनी सबूरा वजालनी शकूरा, रब्बी आइनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्ने इबादतिक। ये तंबीह है, पहले आई हुई तंबीहात में से आने वाली घड़ी करीब आ लगी है, अल्लाह के सिवा कोई उसको हटाने वाला नहीं। अब क्या यही वो बातें हैं जिन पर तुम इजहारे ताज्जुब करते हो, हंसते हो, रोते नहीं हो, गा बजा के टाल देते हो? झुक जाओ, झुक जाओ अल्लाह के आगे और बंदगी बजा लाओ। ये आयत सजदा है, इस पर तमाम मुशकीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सजदा रेज हो गए। आयत सजदा ये पहली आयत सजदा है जो नजूली एतबार से नाजिल हुई थी। और आयत सजदा के हवाले से हमें मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कुरान की आयत सजदा पर अगर कोई सजदा ना करे तो उसे चाहिए कि उस आयत को ना पढ़े। गोया हदीस की ताकीद है, अल्लाह सुबहाना ताला का हुक्म है इन आयात पर सजदा करना, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुअक्कता है। आयत
सजदा का तरीका बिल्कुल सीधा सादा सा है, तकबीर कही जाती है। अगर कुरान की तलावत के दौरान वो आ जाती है तो उसमें तकबीर कही जाती है। तकबीर के बाद ना क़याम है ना रकू है, सीधा सजदे में जाने के बाद, क्योंकि हम ये कर सुन्नत के इत्तबा में रहे हैं, तो फिर वही दुआ पढ़ें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। दुआ सजदा वजिया लिल्लज़ी, ये दुआ पढ़ी जाती है, और उसके बाद कुछ के नज़दीक सलाम फेरने का तसव्वुर है और कुछ के नज़दीक इसमें इख्तिलाफ। बहरहाल ये सजदा तलावत जो है उसका फौरी होना हमेशा ज़्यादा पसंदीदा और अफसल है। अगर फौरी करने के वजह इस हालत में है कि बावजू नहीं है और किबले का तायुन भी नहीं है या किबले का पता भी नहीं है, तो बग़ैर किबले के और बग़ैर वजू के भी इसको फौरी कर लेना ज़्यादा पसंदीदा है और वो अफसल होगा। बहरहाल अगर किबले का तायुन और वजू के साथ फौरी किया गया तो उसका अजर और उसकी फजीलत ज़्यादा होगी। और ये जो बसा औकात लोग तकमीले कुरान के मौके पर सब सजदे जमा करके करते हैं, ये भी हदीस से सही तौर पर साबित नहीं है। जब जहां आता है अल्लाह चाहता है कि इसी वक्त झुक जाओ, तो स्पॉन्टेनियसली उसी वक्त झुकना असल तरीका है मुस्लिम और मोमिन के लिए। तो जब आयत सजदा आती है उस वक्त फौरी सजदा। और हाँ, अगर एक नशिस्त में वो आयत जैसे हिफ्ज के लिए या तालीम की महफिल में समझाने के लिए अगर बार बार आती जाती है तो उस मौके पर एक ही दफ़ा सजदा वाजिब होगा। सदकुल्लाहुल अजीम। सूरा अल कमर मक्की सूरत, 3 रकुआत, 55 आयात और तरतीब के एतबार से 54th नंबर पर आने वाली सूरत है। नाम पहली ही आयत में अल्लाह ने चांद के फट जाने का तस्करा किया, सो इस हवाले से इसका नाम है। और ज़माना नज़ूल अगर हम देखें तो शक्के कमर का वाक़या नबूवत में हिजरत से 5 साल पहले हुआ, तो हिजरत से 5 साल पहले शक्के कमर का वाक़या हुआ, तो ये वही पीरियड है जिसमें ये सूरत जो है वो नाजिल हुई। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि आप इस सूरत को नमाज़े ईद में पढ़ना आपका सुन्नत से साबित है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़्तरबतिस्साअतु वंशक्कल क़मर, कयामत की घड़ी, वो सात, कौन सी सात करीब आ लगी? कयामत की घड़ी करीब आ लगी और चांद फट गया। गोया अलामत कयामत में से एक कयामत, एक अलामत जो है वो चांद का फट जाना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अलामत क़यामत की निशानदही फरमाई है उनमें से भी ऐसा ही। आपको पता है कि अलामत क़यामत जो हैं वो छोटी अलामत हैं, अलामत सुगरा, और बड़ी अलामत हैं अलामत कुबरा। तो जो अलामत सुगरा हैं उनमें से दो अलामतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा ही में रूनुमा हो गई। एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी नबूवत, यानी मेरा मबूस किया जाना और क़यामत यूं है, आपने अपनी दोनों उंगलियों को मिला के दिखाया। और फिर ये चांद का फटना जो हयात तय्यबा नबूवत में हिजरत से 5 साल पहले हुआ, ये भी अलामत सुगरा में से एक है। ये दो अलामत आपकी हयात तय्यबा में रूनुमा हो गई, उसके बाद बाकी का सिलसिला जारी है और अब अलामत सुगरा सब रूनुमा हो चुकी। शक्के कमर का वाक्या कुछ ऐसी कैफियत में हुआ कि रावी कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से बाहर मिना के मैदान में तशरीफ फरमाते, आपके साथ आपके कुछ साथी और सहाबा कराम भी थे, और ज़रा परे हट के कुछ मुश्रकीन मक्का का एक ग्रोह भी मौजूद था जिसमें बड़े बड़े उनके कुछ सरदार भी मौजूद थे, कि एकदम से मिना के मैदान में, खुले मैदान में सब ने इस बात का मुशाहिदा किया कि चांद जो उफक पर आसमान पर चमक रहा था एकदम से वो फट के दो टुकड़े हुआ, एक टुकड़ा पहाड़ के एक तरफ और दूसरा टुकड़ा पहाड़ के दूसरी तरफ हुआ। आपने इशारा करके, आपने उसकी तरफ इशारा करके फरमाया ये देखो अल्लाह की निशानी, और फिर अल्लाह के हुक्म से वो चांद जो है वो वापस फिर मिलके वैसा ही बराबर हो गया। ये मौजा देखा और मुशकीन मक्का ने भी देखा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम ने भी देखा। लेकिन इसी वाक्य को कुछ तफसीर में मुख्तलिफ अंदाज से भी बयान किया जाता है, और वो कुछ इस अंदाज में बयान किया जाता है कि मुशकीन मक्का चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौजज़े का मुतालबा करते थे, और मौजज़े का मुतालबा करने के हवाले से फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मौजा अल्लाह की तरफ से दिया गया, आपने चांद की तरफ इशारा किया और आपके इशारे की वजह से चांद फटा और फिर मिल गया, ऐसा मामला सही हदीस से साबित नहीं है। चांद का फटना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ाना उंगली के इशारे से हदीस से साबित नहीं है। चांद फटा था अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की निशानी थी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौजज़े की निशानी की अलामत के तौर पर बाद में अपनी उंगली से इशारा करके उस निशानी की अलामत जाहिर की थी।
बहरहाल चांद फटा था और मिल गया था और लोगों ने अपनी आंखों से वो मुश्रिकीन मक्का ने देखा, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने नहीं माना, उन्होंने नहीं माना, बल्कि उन्होंने उल्टी कठोचुती के तौर पर यह कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कुछ हमें सिखर, हमें तो जादू कर दिया था, हमारी निगाहों पर कुछ निगाह बंदी और हमें निगाहों को मशहूर कर दिया था और हमें यह सब कुछ दिखाया था, हालांकि दूर दराज के इलाकों और दूर के कबीलों वाले लोगों और दूसरे इलाकों के रहने वाले लोगों ने भी इसी का तस्करा किया और रिकन्फर्म किया कि उन्होंने भी कई कई मील दूर उन्होंने भी अपनी बस्तियों के अंदर चांद का फटना देखा। अब जो लोकल अपने पास उस वक्त लोग बैठे थे उनकी तो निगाह बंदी हो सकती है और उनकी निगाहों को तो मसूर किया जा सकता है, दूसरे कबीले के दूर इलाकों को तो नहीं मसूर किया जा सकता। उन्होंने रिकन्फर्म भी किया कि हमने भी ऐसा देखा, लेकिन जो जिद और ढिटाई पर तुला होता है ना वो नहीं मान के देता। इतना बड़ा मौजा देखने के बावजूद भी रब्बे काबा को जानने वाले, उससे अल्लाह बड़ा कहने वाले भी 360 बुत बनाने वाले, ये शिर्क है, ये ऐसे आंखों का पर्दा, कानों की डांट और दिलों का कुफल बन जाता है, ये ईमान नहीं लाए थे। ये सूरह कमर के पीछे वो एक वाक्य भी आपको सुनाऊंगी कि कैसे जो हमारे मुश्रिक आज के दौर में भी हैं वो कैसे इस्लाम और कुरान की तालीमात के खिलाफ रिसर्च करते हैं और वो रिसर्च उन्हीं के खिलाफ उल्टी पड़ जाती है। कार्डिफ यूनिवर्सिटी में हमें पता चलता है कि एक ब्रिटिश स्टूडेंट था और वो मुसलमान किसी बच्चे के साथ मिलता जुलता था। उसने मुसलमान उस बच्चे को कहा कि मुझे तुम अपना कलाम अल्लाह का कुरान तो मुझे दो। तो इसने उसको जब कुरान दिया और उसने खोला तो उसने सूरह कमर पढ़ी और सूरह कमर में चांद के फटने का तस्करा पढ़ा। तो उसने फिर अपने जो यूनिवर्सिटी के अंदर जो डिपार्टमेंट के लोग थे उनसे कहा कि इस पर तहकीक की जाए। फिर कार्डिफ यूनिवर्सिटी के लोगों ने चांद के ऊपर बहुत सा पैसा, जिसे कहते हैं ना पानी की तरह बहा के, कुरान की इस आयत की हक्कानियत को झूठा साबित करने के लिए तहकीक की। लेकिन जब उन्होंने चांद की सतह और चांद के पूरे की पूरी जमीन और कुर्रा चांद के ऊपर उन्होंने तहकीक की तो ये आयत रिकन्फर्म हो गई कि वाकई इलामात चांद की सतह की ये बताती है कि चांद फटा था। अगर आप जमीन को देखें तो जमीन के अंदर लेयर्स हैं, बाहर उसकी लेयर जो है वो उसकी सरफेस है, फिर उसके बाद मेंटल है और फिर उसका कोर है। ऐसे ही है ना, हमारी बाहर की सतह जो मिट्टी की है, फिर मेंटल है, फिर कोर है, तो ये मुख्तलिफ सतहें हैं, लेकिन ये सारी सर्कल की शक्ल में और गोल है। लेकिन चांद की सतह के बारे में जब उन्होंने तहकीक की तो उनको ये पता चला कि चांद की ये जो लेयर्स हैं सारी उसकी जमीन की, वो सर्कल की शक्ल में नहीं है, वो डी शेप्ड है। और डी शेप महज इसलिए कि वो फटा और फटने के बाद जब मिला तो वो सेमी सर्कल और डी शेप की शक्ल में मौजूद है। उनकी तहकीक ने इस बात की तस्दीक की और उनमें से बहुत से ईमान भी ले आए कुरान की इस आयत पर। क्यामत की घड़ी आ गई, चांद फट गया, मगर इन लोगों का हाल है कि खा कोई निशानी देख लें ये मुंह मोड़ जाते हैं और कहते हैं ये तो चलता हुआ जादू है। उन्होंने इसको भी झुठला दिया और अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी की। हर मामले को आखिरकार एक अंजाम पर पहुंचना है। इन लोगों के सामने पिछली कौमों के वो हालात आ चुके हैं ना जिनमें सरकशी से बाज रखने के लिए काफी सामान्य इबरत है, ऐसी हिकमत जो नसीहत के मकसद को बरदर्जा अतम पूरा करती है मगर तंबीहात उन पर कारगर ही नहीं होती। बस इनसे रुख फेर लो, जिस रोज पुकारने वाला एक सख्त नागवार चीज की तरफ पुकारेगा, लोग सहमी हुई निगाहों के साथ अपनी कब्रों से इस तरह निकलेंगे गोया वो बिखरी हुई टिड्डियां हैं, पुकारने वाले की तरफ दौड़े जा रहे होंगे और वही मुनकरीन जो दुनिया में इसका इनकार करते थे उस वक्त कहेंगे हाजा यौमुन उसर। काफिर के लिए तो मैदान कशर बहुत भारी है, मोमिन के लिए कितना है? हदीस में पता चलता है कि मोमिन के लिए मैदाने खशर सिर्फ इतना जितना फर्ज नमाज का वक्त है और मोमिन को सिर्फ इतनी तकलीफ होगी जितनी हल्की सी खांसी जुकाम और बुखार की। ये दिन तो बड़ा ही कठिन है। उनसे पहले अल्लाह का तरीका ना कभी कायनात की निशानियां, कभी माजी के किस्से, कभी मुस्तकबिल की रुदादें। उनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम झुटला चुकी है, उन्होंने हमारे बंदे को झूठा करार दिया और कहा दीवाना और वो पूरी तरह से झिड़का गया। आखिरकार उसने अपने रब को पुकारा, मैं मगलूब हो चुका हूँ, इनसे इंतकाम ले। तब हमने मूसलाधार बारिश से आसमान के दरवाजे खोल दिए, जमीन को फाड़ कर चश्मों में तब्दील कर दिया और ये सारा पानी उस काम को पूरा करने के लिए मिल गया जो मुकद्दर खो चुका था। और नूह अलैहिस्सलाम को हमने तख्तों और किलों वाली पर सवार कर दिया जो हमारी निगरानी में चल रही थी। ये था बदला उस शख्स की खातिर जिसकी नाकदरी की गई थी। उस कश्ती को तो हमने एक निशानी बना के छोड़ दिया, फिर है कोई नसीहत कबूल करने वाला? रब्बाना
إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. دیکھ لو کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات. ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے, پھر ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ آد نے انکار کیا تو دیکھ لو کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات. ہم نے ایک پہم نخوست کے دن, دن منحوس نہیں تھا, ان کے عمل منحوس تھے ان کی وجہ سے, سخت طوفانی ہوا ان پر بھیج دی جو لوگوں کو اٹھا اٹھا کر اس طرح پھینک رہی تھی جیسے وہ جڑ سے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے ہو. پس دیکھ لو کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات. ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا, پھر ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ اللہم جعلنا منہم, اللہ ہمیں نصیحت قبول کرنے والوں میں بنا دے. سمود نے تنبیہات کا انکار کیا, جھٹلایا, کہنے لگے ایک اکیلا آدمی جو ہم ہی میں سے ہے, کیا اب ہم اس کے پیچھے چلیں گے, اس کا اتباع قبول کریں گے؟ تو اس کے معنی تو یہ ہوں گے کہ ہم بہک گئے اور ہماری عقل ماری گئی. کیا ہمارے درمیان بس یہی ایک شخص تھا جس پر خدا کا ذکر نازل کیا گیا تھا؟ نہیں, بلکہ یہ پرلے درجے کا جھوٹا اور پر خود غلط ہے. ہم نے اپنے پیغمبر سے کل ہی انہیں معلوم ہوا چاہتا ہے کہ کون پرلے درجے کا جھوٹا اور پر خود غلط ہے. ہم اونٹنی کو ان کے لیے فتنہ بنا کر بھیج رہے ہیں, اب ذرا صبر کے ساتھ دیکھ کہ ان کا کیا انجام ہوتا ہے. ان کو جتا دے کہ پانی ان کی اور ان کی اونٹنی کے درمیان تقسیم ہوگا اور ایک اپنی اپنی باری کے دن پر آئے گا. آخر کار ان لوگوں کے ایک آدمی کو پکارا اور اس نے اس کام کا بیڑا لیا. کون تھا؟ قدار بن سالف, اور اونٹنی کو مار ڈالا. پھر دیکھ لو کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات. ہم نے اس پر بس ایک دھماکہ چھوڑا اور وہ باڑے والی روندی ہوئی باڑ کی بھس کی طرح ہو کر رہ گئے. ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان بنایا, اب ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ لوط کی قوم نے تنبیہات کا انکار کر دیا, ہم نے پتھراؤ کرنے والی ہوا ان پر بھیج دی, صرف لوط کے گھر والے اس سے محفوظ رہے. ان کو ہم نے اپنے فضل سے رات کے پچھلے پہر بچا کے نکال دیا. یہ جزا دیتے ہیں ہم ہر اس شخص کو جو شکر گزار. اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا. لوط نے اپنی قوم کے لوگوں کو ہماری پکڑ سے خبردار کیا, مگر وہ ساری تنبیہات کو مشکوک سمجھ کر باتوں میں اڑاتے رہے. پھر انہوں نے اسے اپنے مہمانوں کی حفاظت سے باز رکھنے کی کوشش کی. آخر کار ہم نے ان کی آنکھیں مون دی. چکھو اب میرے عذاب اور میری تنبیہات کا مزہ. صبح سویرے ہی ایک اٹل عذاب نے ان کو آ لیا. چکھو مزہ میرے عذاب کو اور میری تنبیہات کا. ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا, ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو نصیحت قبول کرنے والا بنا دے. آل فرعون کے پاس بھی تنبیہات آئیں, مگر انہوں نے ہماری ساری نشانیوں کا انکار کر دیا. انکار کرنے والوں کو اللہ کیا کرتا ہے؟ ہم نے انہیں پکڑا جس طرح کوئی زبردست قوت والا پکڑتا ہے. کیا تمہارے یہ کچھ کفار, ایسے بتانے کے بعد نہ اب مشرکین مکہ کو جھنجھوڑا جا رہا, کیا تمہارے یہ کفار ان لوگوں سے کچھ بہتر ہے؟ یا آسمانی کتابوں میں تمہارے لیے کوئی معافی لکھی ہے؟ یا ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم ایک مضبوط جتھا ہیں کہ اپنا بچاؤ کر لیں گے؟ ان قریب یہ جتھا کون, مشرکین مکہ, اور یہ سب پیٹ پھیر کر بھاگتے نظر آئیں گے. اتنے ابتدائی مکہ کے دور میں مشرکین مکہ کی ناکامی اور مسلمانوں کی فتح کی خوشخبری, یہ اللہ عالم الغائب ہے. بلکہ ان سے نمٹنے کے لیے اصل وعدے کا وقت تو قیامت ہے, اور وہ بڑی آفت اور زیادہ تلخ ساتھ ہے. یہ مجرم لوگ در حقیقت غلط فہمی میں مبتلا ہیں, ان کی عقل ماری گئی ہے. جس روز یہ منہ کے بلاغ میں گھسیٹے جائیں گے, اس روز ان سے کہا جائے گا چکھو جہنم کی لپٹ کا مزہ. ہم نے ہر چیز کی ایک تقدیر مقرر کر دی ہے, اور ہمارا حکم بس یہ ہوتا ہے کہ ہوتا ہے اور پلک جھپکاتے وہ عمل میں آ جاتا ہے. تم جیسے بہت سو کو ہم ہلاک کر چکے ہیں, پھر ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ جو کچھ انہوں نے کیا وہ سب دفتروں میں درج ہے, ہر چھوٹی بڑی کتاب میں لکھا ہے. نافرمانی سے بچنے والے کون؟ ان المتقین. تقوی, جنت کے قصول کے لیے تقوی کتنا پسند ہے. وہ دو قطرے جو اللہ کو بہت محبوب ہیں, خوف خدا سے بہنے والا مومن کا آنسو کا قطرہ اور شہید کے خون کا قطرہ. کتنا پسند ہے اللہ کو خوف خدا سے رونا, کہ وہ خوف خدا سے بہنے والا آنسو کا قطرہ جب کسی چہرے کو چھو جاتا ہے, اگر وہ مکھی کے سر کے برابر بھی ہو, تو وہ اس پر جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے. جب مومن کے رونگٹے
खौफे खुदा से खड़े होते हैं उस वक़्त उसके गुनाह झड़ जाते हैं। हमें हदीस बताती है बिला हिसाब दाखिल होने वाले, आसान हिसाब के मुस्तहिक होने वाले, अल्लाह के अर्श के साए में जमा किए जाने वाले सब लोग वो होंगे। कौन से हैं? जो तन्हाई में अपने गुनाहों को याद करते हैं और खौफे खुदा से रोते हैं। ये तकवा है जो अल्लाह की जन्नत के हसूल का जरिया। नाफरमानी से बचने वाले, तकवा करने वाले बागों में नहरों में होंगे। सच्ची इज्जत की जगह बड़ी सी इक्तदार बादशाह के करीब। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवा। सदकुल्लाहुल अज़ीम। सूरा रहमान मदनी सूरत 3 रकुआत 78 आयात, तरतीब के एतबार से 55th नंबर पर आने वाली और पहले ही लफ्ज़ की वजह से इसका नाम है। और इसके मक्की और मदनी होने में कुछ लोगों का इख्तिलाफ़ राय है। अक्सर के नज़दीक ये मक्की है लेकिन कुछ में इसको मदनी भी कहा गया है। इसके मक्की होने का जो जवाज़ है वो मुख्तलिफ वाक़ियात हैं। हज़रत इस्मा बिनते बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी रुदात बताती हैं कि मैं एक दिन हरम के सहन में गई और मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि हरम का वो कोना जहाँ हजरे अस्वद नसब था, आप वहाँ तशरीफ़ फरमाते और आप सूरा रहमान की आयात के ये तलावत कर रहे थे और मैं बार बार आपकी ज़बान मुबारक से फ़ाबी अय्यी आला रब्बी कुमा तुकज़िबान के अल्फाज सुन रही थी। गोया ये मक्की दौर का मुशाहिदा है जो हज़रत इस्मा बिनते बकर फरमाती हैं। गोया ये मक्की दौर में नासिल हो चुकी थी। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरा रहमान की तलावत, कुछ रवायात में आता है कि आप खुद कर रहे थे, कुछ रवायात में आता है कि एक और सहाबी कर रहे थे, लेकिन बीच में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोक के फरमाया क्या बात है, मैं तुमसे वो जवाब नहीं सुनता कि जब मैंने जिनों को सूरा रहमान सुनाई थी तो वो जवाब देते थे, मैं तुमसे कोई जवाब नहीं सुनता। याद रखिएगा कुरान में जब अल्लाह सुब्हान तआला हमसे हम कलाम होता है ना तो हमें अंधे बहरे होके नहीं गिरना, हमें रिस्पॉन्ड करना है, हमें रिएक्ट करना है। और जब अल्लाह सुब्हान तआला, जैसे पीछे बात हो रही थी, है कोई नसीहत कबूल करने वाला तो हमें जवाब देना है। जन्नत का तस्करा आए तो जन्नत मांगे, जहन्नुम का तस्करा आए तो निजात मांगे, गुनाहों की बख्शिश की बात आए तो गुनाहों की बख्शिश तलब करे, तौबा का तस्करा आए तो तौबा की दुआएं मांगे। तो ये कुरान के साथ कॉन्टिन्यूसली एक रेसिप्रोकल और म्यूचुअल रिलेशनशिप कायम करना है। तो यहाँ पर आपने फरमाया कि तुम वो जवाब नहीं देते जो जिन्होंने दिया था। सहाबा ने फरमाया कि जिन्होंने क्या जवाब दिया था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला बिशै मिन नेमति रब्बिना नुकज़्ज़िब, कि हम अल्लाह की किसी नेमत का इनकार नहीं करते। और एक से अलावा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तस्करा किया कि जिन मेरे पास आए और मैंने उनको सूरह रहमान सुनाई और वो जवाब देते जा रहे थे। और इसके मक्की होने के हवाले से हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत से वो वाक़िया आता है। कहते हैं कि सहाबा इकराम खाना काबा के सहन में बैठे हुए थे और वो सब आपस में मशवरा करने लगे और एक दूसरे से कहने लगे कि इतने साल हो गए कुरान को नाजिल होते हुए और इतना कुरान अब तक नाजिल हो गया, अजीब बात है कि हमने कभी मुश्किन मक्का के सामने कुरान की तलावत ही नहीं की। कि मतलब हम इतना कुरान से मोहब्बत करते हैं और इतना कुरान को अपनी अपनी नमाजों में भी पढ़ते हैं और वैसे भी नाजरा पढ़ते हैं, तो हमने मुश्किन के सामने कभी इसको पढ़ने की हम में से किसी ने जसारत और जुरत ही नहीं की, तो हम ऐसे ही करते हैं। कहते हैं कि मुश्किन मक्का के कुछ सरदार वहाँ पे बैठे हुए थे तो सब ने कहा कि अब हम में से कौन पढ़ेगा, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं पढ़ूंगा। तो सब ने कहा कि हमारा ख्याल है कि तुम ना पढ़ो क्योंकि तुम्हारा तो कोई कबीला भी नहीं है और तुम पर तो हाथ डालने से फिर वो डरेंगे भी नहीं। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हारा क्या ख्याल है कि मुहाफ़िज़त कबीला ज़्यादा बेहतर कर सकता है या अल्लाह? तुम्हारा ख्याल है कि किसी का कबीला होगा, मेरा मुहाफिज और निगरान अल्लाह है, ये तवक्कुल है ना। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला जहाँ वो मक्का के रईस और सरदार बैठे थे वहाँ तशरीफ़ ले गए और वो सूरह रहमान की आयात पढ़ने लगे। पहले तो कुछ देर उनको समझ नहीं आई कि ये क्या पढ़ा जा रहा है और ये कोई शायराना कलाम है क्या है। कुछ देर तो वो चुप करके सुनते रहे और कुछ समझने की कोशिश करते रहे। फिर जैसे ही उनको समझ आया कि ये तो वो कलाम है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान बनाकर पेश करते हैं, फिर उनको तैश आया और गैज़ व गज़ब में वो उठे और उन्होंने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला को इतना पीटा, इतना मारा कि उनका चेहरा सूज गया, बेहोश हो गए, लहू लुहान हो गए। और जब उनको वापस लाया गया और फिर जब कुछ कदरे होश आई या फाका हुआ तो एकदम से उठ के उन्होंने क्या कहा, आज से पहले तो मुश्किन मेरे लिए कभी भी इतने हल्के नहीं थे। कि मतलब
ये उन्होंने कहा कि मेरा तो जब तक मैंने ये सारा कुछ किया नहीं था तो मुझे पहले लगता था कि पता नहीं वो क्या करेंगे और कितनी अजियत होगी और पता नहीं क्या मेरे ऊपर जुल्म का पहाड़ टूट पड़ेगा। तो आज जब उन्होंने पीटा तो मुझे ये समझ आई, अच्छा बस यही कर सकते थे, दिस वॉज इट। तो कहते कि आज से पहले तो मुश्किन मुझसे मुझ पर कभी भी इतने हल्के नहीं थे, अब अगर तुम कहो तो मैं कल जाके फिर सुनाऊं। साहबा ने फरमाया नहीं बस। तो ये मक्का के दौर में ये पीरियड में हुआ था। तो सूरह रहमान जो है इस हवाले से मक्की सूरत है और ये आयत जो बार बार आएगी जिसमें आला का मतलब आएगा, तो आला के मुख्तलिफ मानी है, अल्लाह की नेमतें, उसके एहसानात, उसकी कुदरत, उसके कमालात, उसके मौजात। और मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह इन तर्जुमों वाले अल्फाज में से जो आयत में जैसा मुनासिब फिट इन हो जाता है ना, वो उसको ऐसे मुनासिब तर्जुमा उसका इन आयात के हवाले से लिख देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अर्रहमान वो जात जिसका रहम, जिसकी मेहरबानी हदूद और कयूद से ज्यादा है, वो क्रॉस कर जाती है लिमिट्स को और उसका रहम आम है। दुनिया इम्तिहान का है, वो काफिरों फासिकों फाजरों फरमाबरदारों नमाजियों बेनमाजियों सबको देता है। दुनिया में वो रहमान है, कयामत के दिन वो रहमान नहीं वो रहीम होगा, उसका रहम मुबालगे से ज्यादा तो होगा लेकिन आम नहीं होगा। कयामत के दिन वो मालिक यौमिद्दीन अब रहमान नहीं रहीम होगा, वो रहम ज्यादा तो करेगा, बहुत मेहरबान तो होगा लेकिन सिर्फ उन पर होगा जो दुनिया में रहमान की नेमतें लेने के बाद रहमान के बंदे बनते थे, शैतान के बंदे बन के जिंदगी नहीं गुजारते थे। रहीम उन पर मेहरबान और रहम करेगा, और रहमान वो है और रहीम वो है जो दुआ मांगने से खुश होता है, और रहमान वो है जो ना मांगने से नाराज हो जाता है, क्योंकि अल्लाह के नज़दीक दुआ से ज़्यादा कोई और इज्जत वाली चीज़ नहीं। रहमान ने सबसे बड़ा इंसान जो किया इंसान पर, उसको इंसान बना दिया, उसको इंसान बना दिया, उम्मते मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़र्द बना के उसे कुरान थमा दिया। अल्लामहुल कुरान, अल्लाह का बेहतरीन, रहमान का बेहतरीन एहसान अल्लमल कुरान, जो मुझ पर आप पर इस रमजान के महीने में रोजे की हालत में वो हम सब के साथ अपना रहम अपना करम कर रहे हैं। अल्लाह हमें शुक्र की तौफीक अता फरमा। अल्लाह जबान से दिल से अपने अमल से शुक्र करके इसके रंग में अपने आप को रंगने की तौफीक अता फरमा। और फिर अल्लाह ने सिर्फ अल्लमल कुरान और खलकल इंसान नहीं किया, इंसान को जिसको कुरान का इल्म दिया था अल्लमहुल बयान, उसको इस इल्म को बयान करके लोगों तक पहुंचाने का इल्म भी सिखाया। अल्लाह हमें इसकी भी तौफीक अता फरमाए। सूरज और चांद एक हिसाब के पाबंद हैं। सूरह रहमान की छोटी छोटी आयात हैं, काफिया रदीफ बैलेंस गिना उतार चढ़ाव पूरे अरूज पर। और अगर आप कोई खूबसूरत सी तलावत इसकी सुनते हैं, मसलन अगर आप इमाम काबा की तलावत में सूरह रहमान सुने तो ऐसे लगता है कि जैसे अल्लाह की रहमत का एक समुंदर है और एक ठाटे मारता हुआ एक दरिया है जो बहता चला जा रहा है। और ये वो सूरत है कि जिस को मैं बस औकात एक्सप्लेन कर रही होती हूँ तो मेरा दिल करता है कि मैं सिर्फ इसका तर्जुमा रीड करती जाऊँ, क्योंकि जो इम्पैक्ट इसके तर्जुमे के रीड करने से आता है ना, वो रुक रुक के इसकी वजाहत के साथ वो तासुर भी जो है ना उसके अंदर भी खलल आ जाते। सूरज और चांद एक हिसाब के पाबंद हैं, तारे और दरख्त सब सजदा रेज है, आसमान को उसने बुलंद किया है, मीज़ान कायम की है। उसका तकाजा ये है कि तुम मीज़ान में खलल ना डालो, इंसाफ के साथ ठीक ठीक तोलो, तराजू में डंडी ना मारो। जमीन को उसने सब मखलूकात के लिए बनाया, उसमें हर तरह के बकसरत लजीज फल हैं, खजूर के दरख्त हैं जिनके फल गिलाफों में लिपटे हुए। फल अल्लाह सुबहाना ताला ने बनाए, अल्लाह का इतना बड़ा इनाम है, अल्लाह का इतना बड़ा इनाम है, ऐसे लगता है कि ये फ्रूट जो सारे हैं ना हमारे मुख्तलिफ किस्म के, ये छोटे छोटे हेल्थ पैकेजेस हैं, ये छोटे छोटे हेल्थ के पैकेजेस हैं जो अल्लाह सुबहाना ताला ने, और फिर अलग अलग पैकिंग्स हैं, सब फलों की अल्लाह सुबहाना ताला ने अलग अलग पैकिंग्स की हैं और इतनी खूबसूरत और इतनी अनवाव इकसाम की पैकिंग्स कर दी हैं। आप सोचे ना जरा, अगर सारे फल वो स्क्वेयर स्क्वेयर से डब्बों की तरह के होते और चॉकलेट रंग ब्राउन कलर के होते या सभी हरे रंग के होते तो क्या ख्याल है, देखने में जो लुत्फ आता है वो आता,
नहीं ना, ये हमारी निगाहों की तसल्ली के लिए और हुसन के लिए अनवाओ इकसाम की पैकिंग्स में रैप कर करके पैक करके, और आप देखें कि हर फल जो है वो पैक्ड भी है, वो रैप्ड भी है, और ऊपर से सील्ड और स्टैम्प्ड भी है। और फिर अल्लाह ने फरमाया जिनके पल गिलाफों में लपटे हैं और हर तरह के गल्ले हैं जिनमें भूसा भी होता है और दाना भी। अब गल्लों को और सिट्टे, गेहूं और गंदम के सिट्टे को ही देखें तो अल्लाह मेहरबान रहमान रब के रहम का एहसास होता है। एक एक दाना अलग पैकिंग में है, एक एक दाना अल्लाह के हुक्म से। हम लोगों की सबसे बड़ी खुराक का जरिया गंदम और गेहूं है ना, तो उस रहमान ने मेरी और आपकी हजरत इंसान की मोहब्बत में आके वो ऐसे लगता है कि जैसे गंदम के पौधे को इंस्ट्रक्शन और गाइडेंस दे दिया कि ये इनका स्टेपल फूड है, अमीरों गरीबों की खुराक है, क्या करो इसके दानों को एक गुच्छे में अलग से पैक नहीं, एक एक दाने को रैप किया जा रहा है। माए बड़ी मोहब्बत करती हैं अपने बच्चों से, लंच जो है उसको पैक करके रैप करके देती हैं, लेकिन कभी ऐसे भी किसी ने रैप किया? हम वो निम्को वगैरह के दाने एक ही पैकेट के अंदर ढेर सारे डालते हैं, उसको नाइट्रोजन गैस के साथ उसको पैकअप कर देते हैं। मेरा रब गंदम के दाने भेजता है एक एक अलहदा गिफ्ट पैक की शक्ल में, और ऐसे महफूज है कि वहां पे साल साल भी पड़े रहे तो खराब नहीं होते। और फिर दाने अशरफुल मखलूकात के लिए और उसका भूसा उसके उसके जानवरों के लिए। ये रब है, एक चीज बनाता है तो उसके अंदर कितने फायदे निकाल देते हैं। पास है जिनो इंस, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को जुटलाओगे? इंसान को उसने ठीकरी जैसे सूखे सड़े गारे से बनाया और जिनको आग की लपट से बनाया। पास है जिनो इंस, तुम अपने रब के किन किन अजायब कुदरत को जुटलाओगे? दोनों मशरिक दोनों मगरिब सब का मालिक और परवरदिगार वही है। पास है जिनो इंस, तुम अपने रब की किन किन कुदरतों को जुटलाओगे? दोनों समुद्रों को उसने छोड़ दिया कि बाहम मिल जाए, फिर भी उनके दरमियान एक पर्दा हायल है जिससे वो तजावुज नहीं करते। पास है जिनो इंस, तुम अपने रब की कुदरत के किन किन करिश्मों को झुटलाओगे? इन्हीं समुद्रों से मोती और मूंगे निकलते हैं। पास है जिनो इंस, तुम अपने रब की कुदरत के किन किन कमालात को झुटलाओगे? और ये जहाज उसी के हैं जो समुद्र में पहाड़ों की तरह ऊंचे खट्टे उठे हैं। पास है जिनो इंस, तुम अपने रब के किन किन एहसानात को झुटलाओगे? अल्लाहुम्मा जालनी सबूरं व जालनी शकूरा। अल्लाह, हम तेरे किसी नेमत किसी एहसान किसी कुदरत किसी कमाल का इनकार करने का इख्तियार ही नहीं रखते। हर चीज़ जो इस ज़मीन पर है फना हो जाने वाली है, सिर्फ तेरे रब्बे जलील और करीम की ज़ात बाकी रहने वाली है। बस ए जिनोइंस, तुम अपने रब के किन किन कमालात को जुटलाओगे? ज़मीन और आसमान में जो भी हैं सब अपनी हाजतें उसी से मांग रहे हैं, हैरान वो नई शान में है। बस जिनो इंस, तुम अपने रब की किन किन सिफाते हमीदा को चुटलाओगे? ऐ जमीन के बोझो, कौन है अल्लाह के नाफरमान अल्लाह के मुजरिम सरकश? ऐ जमीन के बोझो, अनकरीब हम तुमसे बाज पुर्स करने के लिए फारिग हो जाएंगे, फिर देख लेंगे तुम अपने रब के किन किन एहसानात को जुटलाओगे। ऐ गरोहे जेनोइंस, अगर तुम जमीन और आसमानों की सरकदों से निकलकर भाग सकते हो तो भाग, देखो नहीं भाग सकते। इसके लिए बड़ा जोर चाहिए, अपने रब की किन किन कुदरतों को जुटलाओगे? भागने की कोशिश करोगे तो तुम पर आग का शोला, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, तुम पर आग का शोला और धुआं छोड़ दिया जाएगा जिनका तुम मुकाबला नहीं कर सकोगे। ए जिनोइंस, तुम अपने रब की किन किन कुदरतों का इनकार करोगे? फिर क्या बनेगी उस वक्त जब आसमान फटेगा, लाल चमड़े की तरह सुर्ख हो जाएगा? ए जिनोइंस, उस वक्त तुम अपने रब की किन किन कुदरतों को झुटलाओगे? उस रोज किसी इंसान और किसी जिन से उसका गुनाह पूछने की जरूरत नहीं होगी, फिर देख लिया जाएगा तुम दोनों गरो अपने रब के किन किन एहसानात का इनकार करोगे। मुजरिम मुजरिम वहां चेहरों से पहचाने जाएंगे, उन्हें पेशानी के बाल और पांव पकड़ पकड़ के घसीटा जाएगा। उस वक्त तुम अपने रब की किन किन कुदरतों को झुटलाओगे? उस वक्त कहा जाएगा ये वही जहन्नुम है जिसको मुजरिमीन झूठ करार देते थे, उसी जहन्नुम और खौलते हुए पानी के दरमियान वो गर्दिश करते रहेंगे। फिर अपने रब की किन किन कुदरतों को तुम झुटलाओगे? और हर उस शख्स के लिए किसके लिए? सूरह रहमान की आयत नंबर 46 पढ़ें,
वलिमन खौफ मकाम रब्बिही जन्नतान, जो अपने रब के कसूर खड़े होने से डर गया। वलकद जीतमूना फुरादा, अकेली आ गई हो, अकेली आ गई हो, माल कोटियां जायदाद अपने मुआविन मददगार सब छोड़ के आ गई हो, तन तन्हा अकेले अल्लाह के हजूर खड़े होने से जो डर जाएगा, मैं अपने रब को फेस कैसे करूंगी, मैं अपने रब का जवाब कैसे दूंगी, तन तन्हा बंदा और बंदे का रब, ना कोई इंटरप्रेटर, ना कोई तर्जुमानी करने वाला, ना कोई आड़, ना कोई रुकावट, ना कोई बैरियर। ये कुरान की वो आयत है जो सबसे ज्यादा खौफ के लायक है। लक अच्छे तो मुना फुरादा, अल्लाह कहेगा अकेली आ गई हो, कमा खलक ना को मवला मर्रा, जैसे मैंने तुम्हें पहले दिन पैदा किया था और सारा कुछ पीछे छोड़ आई। ये डर जिसको हो गया कि मैं अपने रब के सामने खड़ा कैसे होऊंगा, उसके लिए जन्नत है। हर उस शख्स के लिए जो अपने रब के हजूर पेश होने का खौफ रखता है, दो बाग हैं अपने रब के, किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे। कैसे हैं बाग? हरी भरी डालियों से भरपूर। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? दोनों बागों में दो चश्मे रवा। अपने रब की किन किन इनामात को झुटलाओगे? दो बागों में हर फल की दो किस्में। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? जन्नती लोग ऐसे फर्शों पर तकिए लगा के बैठेंगे जिनके अस्तर दुबीज रेशम के होंगे। बागों की डालियां फलों से झुकी पड़ रही होंगी। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? बताओ ना, जन्नत की किस किस टेम्पटेशन को रिजिस्ट कर सकते हो? इन नेमतों के दरमियान शर्मीली निगाहों वालियां होंगी जिन्हें जन्नतियों से पहले किसी इंसान या जिन ने छुआ ना होगा। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? ऐसी खूबसूरत जैसे हीरे और मोती। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? नेकी का बदला नेकी के सिवा और क्या हो सकता है? फिर जिनो इंस, अपने रब के किन किन औसाफ हमीदा का इनकार करोगे? और इन दो बागों के अलावा दो बाग और होंगे। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? हमें हदीस से पता चलता है कि पहले जो दो बाग, दो किस्म के बाग, दो बाग जो हैं, ये पहला बाग वो होगा जो साबिकून के लिए होगा और इसमें हर चीज जो है वो सोने की होगी, और दूसरा बाग जो है वो किसके लिए होगा? अस्हाबुल यमीन के लिए होगा, ताबईन के लिए होगा, और इसमें हर चीज चांदी की होगी। उन दो बागों के अलावा दो बाग और होंगे। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? कैसे होंगे? मुधाम मतान, घने सरसब्ज़ और शादाब बाग। अपने रब की किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? दोनों बागों में चश्मे फव्वारों की तरह उबलते हुए। अपने रब की किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? उनमें कसरत से फल, खजूरें, अनार, अब बताओ ना। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? इन नेमतों के दरमियान खूबसीरत खूबसूरत बीवियां, अल्लाह इनमें बना देना। अपने रब के किन किन इनामात को झुटलाओगे? खेमों में ठहराई हुई हूरें, अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? इन जन्नतियों से पहले किसी इंसान या जिन ने इनको छुआ ना होगा। अपने रब के किन किन इनामात का इनकार करोगे? वो जन्नती सब्स कालीनों, नफीस और नादर फर्शों पर तकिया लगा के बैठेंगे। अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुटलाओगे? बड़ी बरकत वाला है तेरे रब्बे जलील ओ करीम का नाम। सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। अल्लाह तेरा करम, तेरा फजल कि तू हमें रोजे की हालत में कुरान सुनाने की तौफीक अता फरमाता है। अल्लाह तूने कुरान सुनने सुनाने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह तूने सूरा रहमान पढ़ने पढ़ाने सुनने सुनाने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह तूने सूरा रहमान पढ़ाई, ऐसे लगा कि जैसे तूने उंगली पकड़ के हमें जन्नत और जहन्नुम का नज़ारा दिखा दिया। अल्लाह अल्लाह तू रहमान है, हम सब पर करम फरमा। अल्लाह हमें अपनी पहचान, अल्लाह हमें अपनी पहचान, अपनी बुरहान फुरकान कुरान अता फरमा दे। या अल्लाह
अल्लाह सुभाना ताला, हम दुनिया में तेरे एहसानात का इतराफ करते हैं। अल्लाह हम तेरी नेमतों का शुक्र बजा लाते हैं। अल्लाह सुभाना ताला, हम दुनिया में तेरे गज़ब से लरसते हैं। अल्लाह हम तेरे इख्तियारात को तस्लीम करते हैं। अल्लाह तुझे तेरे इख्तियारात का वास्ता देकर, तेरे आगे अपनी झोली फैलाकर अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करते हैं। अल्लाह रहमान, हम सब पर मेहरबानी फरमा। अल्लाह हम सबको अपने दुनिया और आखिरत के गज़ब और अजाब से बचा लेना। अल्लाह हमें इस जहन्नुम से बचा लेना जिसका तूने नज़ारा दिखा दिया। अल्लाह अपने करम से, अपने फजल से, हमारी नेकियां बहुत थोड़ी हैं, बहुत छोटी हैं, बड़ी नाकिस हैं। अल्लाह सुभाना ताला बड़ी हकीर है। अल्लाह हम तेरी नज़र रहमत से महरूम नहीं, अल्लाह मायूस नहीं। अल्लाह हम तेरे करम से अपना करम फरमा के हमारी इन्हीं छोटी छोटी नेकियों के ज़रिए हमें उन जन्नतों का हकदार बना देना। अल्लाह सुभाना ताला तू रहमान है, हमें अपनी रहमतों, अपनी बरकतों, अपनी नेमतों से माला माल कर दे। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन ज़वाल नेमतिक। लेकिन अल्लाह तूने जो इतनी लाखों करोड़ों नेमतें दे रखी हैं, अल्लाह इनका हिसाब आसान लेना। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा, अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, रब्बिबनी ली इंदका बैतन फिल जन्ना, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु अलैक, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन सुम्मा आमीन। सूरा अल-वाक़िया। सूरा अल-वाक़िया मक्की सूरत है। 3 रकुआत, 96 आयात, तरतीब के एतबार से 56 नंबर पर। पहली ही आयत में अल-वाक़िया के अल्फाज, और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत से अगर देखा जाए तो वो फरमाते हैं कि पहले सूरा तौहा, फिर सूरा वाक़िया, और फिर सूरा अश-शुअरा नाजिल हुई। और ये सूरत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कबूल इस्लाम से पहले नाजिल हो चुकी थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हिजरत हबशा के बाद 5 हिजरी के बाद इस्लाम कबूल किया, तो ये सूरत 5 हिजरी के बाद नाजिल हुई। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कबूल इस्लाम से पहले नाजिल हो चुकी थी, क्योंकि जब उन्होंने अपने भाई और अपने बहनोई और बहन को पीटा था और उनके बहन के पेशानी से खून निकला था, और फिर वो बड़ी बहादुरी के साथ निडर होकर सामने खड़ी हो गई थी, और उन्होंने बड़ी जुर्रत से ये कहा था कि अगर तू खताब का बेटा है तो मैं भी खताब की बेटी हूँ, मैं ईमान ले आई हूँ और अब मैं इनकार नहीं करूँगी, तू कर ले, तूने क्या करना है। तो वो बहन के बहने वाले खून ने तो दिल नरम किया ही हुआ था, फिर उसकी जुर्रत और उसकी शुजात और उसके बेखौफ और निडर होने ने मज़ीद जो है वो मायल किया और कुरान पढ़ने की ख्वाहिश का इजहार किया। तो ये आयत चूँकि नाजिल हो चुकी थी ला यमस्सुहा इल्लल मुताहिरून, तो फिर बहन ने कहा था कि आप नापाक हैं, आप पाक नहीं हैं, आप गुसल करेंगे तो फिर इसको पढ़ सकते हैं। तो ये सूरा वाक़िया हज़रत उमर के कबूल इस्लाम से पहले नाजिल हो चुकी थी। इसका बुनियादी मज़मून फ़िक्र आखरत है और अकीदा आखरत को मजबूत करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा वक़ियतिल वाक़िया, जब वो वाक़िया, होने वाला वाक़िया पेश आ जाएगा तो उसके वक़ूअ को झुठलाने वाला कोई नहीं होगा। वो तहोबाला कर देने वाली आफत होगी। ज़मीन उस वक़्त यकबारगी हिला दी जाएगी, पहाड़ उस तरह रेज़ा रेज़ा कर दिए जाएंगे, परागंदा गुबार बन के रह जाएंगे। तुम लोग उस वक़्त 3 गरोहों में तकसीम हो जाओगे। दाएं बाजू वाले, दायां बाजू कुव्वत और ताकत की अलामत है, अरबों के नज़दीक इज्जत की अलामत था। जिसको वो इज्जत देते थे उसको अपने दाने जाने बिठाते थे, और वैसे भी दायां अमल जो है वो नेकियों का पलड़ा है और नेकियों के लिखने वाला है। दाएं बाजू वाले, सो दाएं बाजू वालों की खुश नसीबी का क्या कहना। बाएं बाजू वाले, बायां हाथ कमजोरी की और ज़ोफ की अलामत है, अरबों के यहाँ इसको जिल्लत और रुसवाई की अलामत भी समझा जाता था। और फिर बाईं तरफ जो है वो गुनाह लिखे जाते और गुनाहों का पलड़ा है बाएं बाजू वाले, तो बाएं बाजू वालों की बदनसीबी का क्या ठिकाना। लाइन में ना बनाना। और फिर तीसरा गरो, वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुकर्रबून फी जन्नातिन नईम, और आगे वाले सबकत ले जाने वाले तो आगे वाले ही हैं ना, वो तो मुकर्रब लोग हैं, नेमत भरी जन्नतों में होंगे। ये कैसे होंगे? अगलों में बहुत, अगलों में मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा और सहाबा इकराम में बहुत होंगे और पिछलों में कम होंगे। अल्लाह
हमें इन कम में बना देना, अल्लाह हमें इन कम में बना देना। अल्लाह दिन को रात को छोटी बड़ी आसान मुश्किल हर किस्म की नेकियां दौड़ दौड़ के लपक लपक के करने वाला बना दे। नेकियों में सबकत लेने का शौक दिल में पैदा फरमा दे। पिछलों में कम होंगे अल्लाह फस्तबिकुल खैरात करके इन्हीं में शामिल फरमा दे। ये कहाँ होंगे, हाँ ये साबुकून कहाँ होंगे, मुरस्सा सजे हुए तकियों पर तकिया, तख्तों पर तकिया लगा के बैठे होंगे आमने सामने। उनकी मजलिसों में अबदी लड़के शराबे चश्मा जारी से लबरेज प्याले कंटर सागर लिए दौड़ते फिर रहे होंगे, जिसे पीकर ना उनका सर चकराएगा ना उनकी अक्ल में फतूर आएगा। और वो उनके सामने तरह तरह के लजीज फल पेश करेंगे, जिसे चाहे चुन लें, और परिंदों के गोश्त पेश करेंगे, जिस परिंदे का चाहे इस्तेमाल करें। इवेंट मैनेजमेंट सीखनी है, सीटिंग अरेंजमेंट सीखनी है, आपने दावत का अंदाज सीखना है, तो जन्नत की महफिलों से सीखें। कितनी खूबसूरत वो इवेंट मैनेजमेंट। और आप देखें कि महफिलों में हम क्या करते हैं, पहले ड्रिंक सर्व की जाती हैं, फिर उसके बाद कोई फल वगैरह ड्राई फ्रूट सर्व किए जाते हैं, फिर एपिटाइजर सर्व किए जाते हैं मेन कोर्सेज से पहले। जन्नत में ऐसे जैसे कोर्सेज हैं, लेट डाउन और बैठे हुए शहजादों और महरानियों की तरह, और लोग उनके आगे सर्व कर रहे हैं। अल्लाह ये नज़ारे हमारे दिलों में रच बस जाए। और उनके लिए खूबसूरत आंखों वाली हूरें होंगी, ऐसी हसीन जैसे छुपा के रखे हुए मोती। ये सब कुछ उन आमाल की जजा के तौर पर मिलेगा जो वो दुनिया में करते थे। और वहां कोई बेहुदा कलाम या गुनाह की बात नहीं सुनेंगे, जो बात भी सुनेंगे वो ठीक ठीक सुनेंगे। दाएं बाजू वाले, दाएं बाजू वालों की खुश नसीबी का क्या कहना, वो बेखार बेरियां। हमें पता है ना कि दुनिया में जो फल हैं वह ऊतू भी ही मुतशाबिहन, जन्नत में मिलते जुलते फल दिए जाएंगे। लेकिन हदीस में आता है ना कि दुनिया के फलों की शक्ल तो ऐसे ही होगी जैसे जन्नत के फलों की, लेकिन मज़े में बदर जहाज ज़्यादा और बहुत ज़्यादा रसीले और बहुत ज़्यादा बड़े। जैसे बेरियों का आता है कि बेर जो है ना वो घड़ों और मटकों जितने बड़े होंगे। और फिर बेरों का सबसे बड़ा मसला ये होता है कि उस पर कांटे बहुत होते हैं, तोड़ना बड़ा मसला है। तो जन्नत की बेरियाँ जो है वो बेखार होंगी, तय बतय लगे हुए केले, दूर तक फैली हुई छाओ, हर दम रवा पानी और कभी ना खत्म होने वाले बेरोक टोक मिलने वाले बकसरत फल। अल्लाह अकबर। फलों का एक ही मसला होता है ना, बल्कि कितने मसले होते हैं। फलों का सबसे बड़ा मसला तो ये होता है कि मौसमी से होते हैं, और बस थोड़ा सा मौसम आते हैं और फिर उसके बाद चले जाते हैं। और सारा साल आपने देखा है बच्चे सारा साल, अम्मी फल कब आएंगे, अम्मी अम्मी आम कब आएंगे, अम्मी अम्मी आम कब आएंगे। सारा साल बच्चे आम को और जो उनका फेवरेट फल है इंतजार करते रहते हैं, और फिर वो आते हैं और बस दो तीन महीने के बाद फिर सारा साल इंतजार करते रहते हैं, है ना। और फिर अगर दुनिया में फल होते हैं तो क्या होता है, क्या सारे खरीद ही लेते हैं? अमीर तो कुछ खरीद लेते हैं, गरीब बेचारे पहले तो अव्वल तो मौसम के आते ही थोड़ी देर है आते हैं तो बहुत महंगे होते हैं, शुरू मौसम में भी महंगे, आखिर मौसम में भी महंगे, और आज तो सारा साल ही महंगे उस वक्त होते हैं, बस थोड़े से खरीद सकते हैं। और बहुत से लोग जो खरीदने की ताकत रखते हैं फिर वो बीमार हैं, किसी को शुगर है, किसी को परहेज है, किसी को मैदे का मसला है। दुनिया में तो यही लिमिटेशंस और बंदिशें हैं ना फलों के साथ, लेकिन जन्नत के फल कोई मौसम की रोक टोक नहीं है। फल होंगे, हर मौसम में होंगे, लगातार होंगे, दुनिया के फलों से बदर जहां बेहतर होंगे, और फिर किसी की कोई पाबंदी नहीं। सब अमीर गरीब बड़े मर्द और बच्चे सब सब खुली, वो जो गालिब कहा करते थे ना, आम हो और आम हो, वो होगा जन्नत में, खूब पोंगे। और वैसे भी जन्नती का पता चलता है कि वो 10 लोगों के बराबर खाएगा, और फिर खाने के बाद उसको कोई तकलीफ भी नहीं होगी। ऊंची नशिस्तों पर, स्टेजों पे और नशिस्तों पे बैठने की भी लोगों को बहुत ख्वाहिश है ना, सारी हसरतें पूरी हो रही। और उनकी बीवियों को हम खास तौर पर कैसे बना देंगे, नए सिरे से पैदा करेंगे, जवान कवारी बाकरा हसीन। अल्लाह हमें इन चीज़ों का हिर्स अता फरमा दे। और कैसी होंगी अपने शोहरों की आशिक और उम्र में हमसिन। ये सब कुछ दाएं बाजू वालों के लिए है, वो अगलों में बहुत होंगे, पिछलों में भी बहुत होंगे। बाएं बाजू वाले तो बाएं बाजू वालों की बदनसीबी का क्या पूछना, वो लू की लपट में होंगे, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, खौलते हुए पानी काले धुएं के साए में होंगे, जो ना ठंडा होगा जो ना आराम दे होगा। क्यों यहाँ क्यों पहुंच गए,
क्या इनके पास कोई माल नहीं था कि खर्च करके जन्नत के घरों का सौदा कर लेते? ये वो लोग थे, ये जहन्नुम के इस नजारे में जो लोग पहुंचे, ये कौन से थे जो इस अंजाम को पहुंचने से पहले खुशहाल थे? अरे इन अहमकों के पास माल था, ये तो उम्मत के फकीर है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया ना, आपने फरमाया तुम्हें पता है मेरी उम्मत का फकीर कौन है? मेरी उम्मत का फकीर वो शख्स तो नहीं जिसके पास माल नहीं, मेरी उम्मत का फकीर वो है जिसके पास माल है, जिसने अल्लाह की राह में खर्च करके उसको अपने लिए सदका जारिया नहीं बनाया, यानी जन्नत के घर की कीमत ही नहीं दी है अहमक ने। इतना माल था सारा दुनिया के लिए लुटाते उंडाते रहे। ए इब्ने आदम, तेरे माल में से तेरा माल वो है जो तू खा के उड़ा देता है, पहन के पुराना कर देता है, या अपने पीछे छोड़ के अपने अपने लिए ले जाके अपने लिए सदका जारिया बनाता है, बाकी तो तेरे वारिस का है। हम या क्या खा के उड़ाते हैं या पहन के पुराना करते हैं और बाकी अपने वारिसों के लिए छोड़ रहे हैं। आज हमारे माशरे में वो खुशहाल थे, गुनाह अजीम पर इसरार करते थे। गुनाह अजीम क्या था? आखरत की फिक्र नहीं थी, आखरत की परवाह नहीं थी, आखरत में ईमान नहीं था, आखरत की तैयारी नहीं थी, सफरे अदम की फिक्र नहीं थी। कहते थे क्या जब हम मर के खाक हो जाएंगे, हड्डियों का पिंजर बन जाएंगे, तो उठाकर खड़ा किया जाएगा? क्या हमारे वो बाप दादा भी उठाए जाएंगे जो पहले गुजर चुके हैं? इनसे कहो यकीनन अगले पिछले सब एक दिन जरूर जमा किए जाने वाले हैं, जिसका वक्त मुकर्रर किया जा चुका है। गुमराहो, झुटलाने वालों, तुम शजरे जकूम की गजा खाने वाले हो, उसी से तुम पेट भरोगे। अस्तग़फिरुल्लाह रब, ऊपर से खौलता हुआ पानी। अस्तग़फिरुल्लाह, नस लगे हुए ऊंट की तरह पियोगे। ये है बाएं बाजू वालों की ज़ियाफ़त का सामान रोज़े जज़ा। हमने तुम्हें पैदा किया है, क्यों तस्दीक नहीं करते? कभी तुमने गौर किया ये नुतफा जो तुम डालते हो उससे बच्चा तुम बनाते हो, इसके बनाने वाले हम हैं? हमने तुम्हारे दरमियान मौत को तकसीम किया और हम इससे आजिज नहीं है कि तुम्हारी शक्लें बदल दें और किसी ऐसी शक्ल में तुम्हें पैदा कर दें जिसको तुम नहीं जानते। अपनी पहली पैदाइश को तुम जानते हो, फिर क्यों सबक नहीं लेते? कभी तुमने सोचा ये बीज जो तुम बोते हो उनसे खेतियां तुम उगाते हो या उसके उगाने वाले हम हैं? हम चाहें तो इन खेतियों को भूस बना के रखते हैं और तुम तरह तरह की बातें बनाते रह जाओ कि हम पर तो उल्टी चट्टी पड़ गई, हमारे तो नसीब ही फूटे। कभी तुमने आंखें खोल के देखा ये पानी जो तुम पीते हो उसे तुमने बादल से बरसाए, उसके बरसाने वाले हम हैं? हम चाहें तो उसे सख्त खारी बना के रखते, फिर तुम क्यों शुक्रगुजार नहीं होते? कभी तुमने ख्याल किया कि ये आग जो तुम सुलगाते हो उसका दरख्त तुमने पैदा किया या उसके पैदा करने वाले हम में? हमने उसको याद दहानी का जरिया और हाजतमंदों के लिए सामान्य जीस्त बनाए। बस अपने रब अजीम के नाम की तस्बीह करो, सुबहाना रब्बी अल अजीम। बस नहीं, मैं कसम खाता हूँ तारों के मौके की, और अगर तुम समझो तो ये बहुत बड़ी कसम है। एक बुलंद पाया कुरान है, एक महफूज किताब में सब्त है जिसे कौन नहीं छू सकता। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, पाक साफ लोगों के अलावा इस कुरान को कोई नहीं छू सकता। पीछे बात हो चुकी है सूरह बकरा में, मुख्तसरन अगर मैं दोहरा दूं, कुरान की आयात को वुजू के बगैर, हैज, निफास और जनाबत की नापाकी में कुरान की आयात को छुआ नहीं जा सकता। इस नापाकी की हालत में रवा नाजरा कुरान भी नहीं पढ़ा जाएगा। और क्या है, सिर्फ जबानी कुरान, हैज और निफास और बेवुजू हालत में जबानी कुरान पढ़ा भी जा सकता है और इसकी लिसनिंग भी की जा सकती है, लेकिन ना छुआ जाएगा और ना ही रवा नाजरा कुरान पढ़ा जाएगा। ये रब्बुल आलमीन का नाजिल करता है, फिर क्या इस कलाम के साथ तुम बेतनाई पढ़ते हो और इसकी नेमत में अपना तुमने ये हिस्सा बनाया कि इसको झुठला देते हो? अब अगर अब तुम किसी के महकूम नहीं हो और अपने ख्याल में सच्चे हो, तो जब मरने वाले की जान हलक तक पहुंच चुकी होती, कि मतलब तुम इतने इंडिपेंडेंट हो, तुम इतने इंडिपेंडेंट हो और तुम इतने खुद सर हो और तुम इतनी मर्जी के मालिक हो और तुम्हारा ख्याल है सारा कुछ तुमने खुद ही कर लिया, तो ओके गो अहेड, ये भी करके दिखाओ। जब मरने वाले की जान हलक तक पहुंच चुकी होती है और तुम आंखों से देख रहे होते हो कि वो मर रहा है, उस वक्त उसकी निकलती हुई जान को वापस क्यों नहीं ले आते? उस वक्त तुम्हारी बनिस्बत हम उसके ज्यादा करीब होते हैं, मगर तुमको नजर नहीं आता। फिर वो मरने वाला अगर मुकर्रबीन में से हो, अल्लाह इनमें बना देना, तो उसके लिए राहत और उम्दा रिस्क और नेमत भरी जन्नत है। और अगर वो असहाबुल यमीन में से हो, तो उसका इस्तकबाल यूं होता है कि सलाम है तुझे, तू असहाबुल यमीन में। और अगर वो जुटलाने वाले गुमराहों में से है, तो उसकी तवाजो के लिए खौलता हुआ पानी और जहन्नुम में झोंक के जाना है। ये सब कुछ कतई हक है। बस
अपने रब अजीम के नाम की तस्बीह करो, सुबहाना रब्बी अल अजीम। अल्लाह सुबहाना ताला कैसे मौत के बाद तीन मुख्तलिफ कैटेगरीज का तस्करा कर रहे और कैसे अल्लाह चैलेंज कर रहे कि देखो मौत को रोक सकते हो, इतने साहिब इख्तियार हो, इतने इंडिपेंडेंट, इतने खुदसर हो, तो मौतों को रोक लिया करो ना। और फिर मौत के बाद की कैफियतें बताई गई कि कैसे एक गरोह है जो साबकून का है, एक गरोह है जो असहाबुल यमीन का है, एक गरोह है जो असहाबुल शिमाल के, उनका क्या अंजाम है, उनकी क्या कैफियतें। मौत तो अटल है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत तो है, लेकिन मौत के बाद का जो मरहला वो इतना लंबा, इतना अबदी हमेशगी का सफर, और वो सफरे अदम उसका हर अगला मरहला उसके पिछले मरहले से ज्यादा मुश्किल, मौत इंतहाई मुश्किल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा मौत की बेहोशियां बड़ी सख्त हैं, इसीलिए आपने दुआ सिखा दी, अल्लाहुम्मा आइनी अला गमरातिल मौत व सकरातिल मौत। मौत से मुश्किल कब्र, कब्र वो जगह, वो ठिकाना जिसका तस्करा, जिसके अजाब का तस्करा अल्लाह ने कुरान में नहीं बताया। कुरान में कहीं अजाब कब्र की रुदाद नहीं है, कुरान में सिर्फ सुम्मा अकबराहू ये अल्फाज हैं या आलम बरजख के अल्फाज हैं। इसके अलावा कुरान कहीं भी कब्र की रुदाद, उसके अजाब, हाँ हशर, कयामत, पुल सिराज, जन्नत, जहन्नम, सारे नज़ारे, मौत तक के नज़ारे मौजूद हैं, लेकिन कब्र के नज़ारे कुरान में मौजूद नहीं। अलबत्ता हदीस में इतनी वजाहत और इतनी रुदाद के जैसे आंखों देखा कब्र का मंजर हदीस के जरिए हमें सही हदीस से बता दिया गया। लेकिन कब्र तो वो जगह है, हमने हशर नहीं देखा, हमने कयामत नहीं देखी, हमने हिसाब किताब का मंजर सिर्फ कुरान में पढ़ा। पुल सिरात की रुदात हम कुरान में पढ़ते हैं, सुनते हैं और उसको अपने दिमाग में लाने की कोशिश करते हैं, वो नज़ारे, वो सीन। लेकिन कब्र, कब्र तो हम अपनी आंखों से देख चुके हैं, कब्र तो वो अटल हकीकत है जिसे हम अपनी आंखों से देख चुके हैं। कितनी दफा कब्रिस्तानों के पास से गुजरते हैं, कितनी दफा हम कब्रों के ऊपर खड़े हो चुके हैं, कितनी दफा उन कब्रों की मिट्टी को अपने हाथों से छू चुके हैं, अपने प्यारों की कब्रों के ऊपर खड़े होके आंसू बहा चुके हैं। ये कब्र तो वो हकीकत है कि इसी कब्र पर हम लोगों को फूल चढ़ाते, चादरें चढ़ाते, अगरबत्तियां जलाते, रोशनी और कमकमे लगाते देख चुके हैं। ये तो वो हकीकत है जो हमारे लिए गैब नहीं है, हम अपनी आंखों से देख चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद इसको छूने, इसको देखने, इस पर खड़े होने, इस पर आंसू बहाने, इस पर झोलियां फैला फैला के दुआएं करने और रोने और गिड़गिड़ाने के बावजूद, लोगों को इसके ऊपर फूल चढ़ाने और इसके ऊपर फूलों की चादरें चढ़ाने और इसके ऊपर अगरबत्तियां जलाने की तो फिक्र है, लेकिन इन बातों की फिक्र नहीं कि हम उन आमाल को जाने जो वाकई अंदर कब्र को रौज़ातिल जन्ना और जन्नत का बाग बना देगी। ऊपर गुलो गुलजार करने की फिक्र है और अपनी कब्र को रौज़ातिल जन्ना बनाने वाले आमाल को जानने और अपनाने की फिक्र नहीं। क्या अजीब सा तजाद नहीं है? आज ऊपर कुमकमे जलाए जाते हैं, लाइटें जलाई जाती हैं, दिए जलाए जाते हैं, लेकिन कब्र में जो चीज रोशनी करेगी, कब्र के अंधेरे को जो आमाल दूर करेंगे, कब्र के आमाल, कब्र में जो सूरह मुल्क रोशनी का जरिया बनेगी, उनको भूल जाते हैं। आज कब्रों की लिपाइयां कराई जाती है, उसकी दरारों की फिक्र की जाती है, उसके बैठने की फिक्र की जाती है, नहीं की जाती। इज़ा बुग़सिरा मा फिल कबूर, जब कब्रों को उखाड़ दिया जाएगा और मुर्दों को निकाल दिया जाएगा, उस दिन की ना फिक्र है ना परवाह। इसकी फिक्र के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुन लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्र पर तशरीफ फरमा है, जनाजे के बाद, तदफीन के बाद एक कब्र पर तशरीफ फरमाए और आप ज़ारो कतार रो रहे हैं, आंसू की लड़ी जारी है, दाढ़ी मुबारक तर है, इतने आंसू बह रहे हैं कि जमीन भी कब्र की मट्टी भी तर हो गई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं उस कब्र को देख के रोते जा रहे हैं, हिचकी बंदी हुई, और आप फरमा रहे हैं मुझसे, आपसे मुखातिब होकर, भाइयों इसकी कुछ तैयारी कर लो, भाइयों इसकी कुछ तैयारी कर लो। आपने फरमाया, मैंने इस रुए जमीन पर कब्र से ज्यादा हैबतनाक जगह नहीं देखी, मैंने इस रुए जमीन पर कब्र से ज्यादा हैबतनाक जगह नहीं देखी। फरमाया गया, ये मट्टी का घर है, ये कीड़ों का घर है, ये वहशत का घर है, ये तन्हाई का घर है।
हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, सफरे अदम की पहली मंजिल कबर है, जिसका ये मरहला आसान हो गया उसका अगला सफर भी आसान है, जिसका ये मरहला मुश्किल हुआ उसका अगला मरहला भी मुश्किल, ये कबर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजाबे कबर सुनाया दिखाया गया, आपको अजाब कबर की आवाजें सुनाई गई, इसीलिए आपने फरमाया जो मैंने सुना है अगर तुम सुन लो, जो मैंने देखा है अगर तुम देख लो, तो तुम रो ज्यादा तुम हंसो कम। और आपने ये भी फरमाया कि अगर मुझे ये खौफ ना होता, अगर मुझे ये खौफ ना होता कि तुम लोग अपने मुर्दे दफनाना छोड़ दोगे, तो मैं अल्लाह से ये दरख्वास्त करता कि लोगों को अजाब कबर की आवाज सुनाई जाए। और सुनाई जाती है अजाब कबर की आवाज, सिर्फ दो साहिब इख्तियार मखलूकात इंसानों और जिनों को नहीं सुनाई जाती, उसके अलावा अल्लाह की सारी मखलूक चिरिंद परिंद हैवानात नबातात सब अजाब कबर की आवाजें सुनते हैं, सिर्फ हम दो साहिब इख्तियार मखलूकात को नहीं सुनाई जाती, हमारे लिए गैब है लेकिन हदीस ने बता दी। क्या हकीकत है वो मौत की, जब किसी नेकोकार की मौत का वक्त होता है तो क्या होता है। सूरह यासीन में भी मैंने आपको रुदात बताई थी, मुख्तसरन दोहरा लीजिए ना, एक नेकोकार शख्स की मौत का वक्त आता है तो आसमान से बड़े खूबसूरत चेहरों वाले, उजले चेहरों वाले, साफ लिबासों वाले, जिनके हाथ में एक बड़ा खुशबूदार रेशम का साफ सा रुमाल है, वो लेकर आते हैं मलिकुल मौत, मुखातिब होकर उस रूह से मुखातिब होकर कहते हैं निकल अपने रब की रजा के लिए। और हदीस बताती है जैसे खुशबू की बोतल का ढक्कन खोलने से खुशबू निकलती है, वैसे उसकी खुशबू निकलती है, अल्लाहुम्मा रफीकुल आला। और फिर इसको उस खूबसूरत रेशम वाले कपड़े में लपेट के वो फरिश्ते ऊपर ले जाते हैं, उसकी अच्छी सिफात का आने जाने वाले फरिश्तों से तस्करा करते हैं, हर पीर और जुमेरात को इसके अमाल इलीजीन में रकम होते रहे, इसके अमाल नामा जो है वो इलीजीन में, इसकी रूह को भी जन्नत के दफ्तर इलीजीन में पहुंचा दिया जाता है, ये नेकोकार की रूह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसके आयजा और अकारिब जब उस रूह को उसकी मैयत को दफनाने के लिए कब्र की तरफ ले जा रहे होते हैं, अब जिसम और रूह तो अलग है, रूह तो इलीजीन में, जिसम अभी जमीन पे, तो वो रूह जो है वो चीख चीख के पुकारती है मुझे जल्दी मेरी कयामगाह तक पहुंचा दो। अरे उसको जो प्रोटोकॉल मिल रहा है उसे पता है मेरी कब्र अभी जन्नत का बाग बन जाएगी, रूह लीन में कब्र ने जन्नत का बाग बनना है, वो चीख चीख के कहती है मुझे जल्दी मेरी कयामगाह तक पहुंचा दो। इसके बरखिलाफ जब गुनाहगार की मौत का वक्त आता है तो इंतहाई हैबतनाक खौफनाक लंबे लंबे दांतों और कुचलियों वाले फरिश्ते, गंदा बदबूदार टाट निकल नहीं निकलती, चिपक जाती है। हदीस बताती है कि वो मलिकुल मौत जैसे गीली खारदार झाड़ियों में गीली रुई या ऊन है ना, वैसे खींच के निकालते हैं और फिर वो बदबूदार टाट में लपेट के उसको ऊपर उसकी गंदी सिफात उसकी गंदी हरकत का तस्करा करते, उसको ऊपर जिल्लत और रुसवाई के साथ जन्नत का दरवाजा नहीं खुलता और उसको पटक के सिज्जीन में, जहां उसके अमाल नामे का गंद है, जहां उसके गुनाहों का बोझ है उसका ज़ादेर है, वो उसको सिज्जीन में कैद कर दिया जाता। हदीस में आता है कि ये रूह चीख चीख के पुकारती है, इसकी मैयत को जब कब्र की तरफ ले जाया जा रहा होता है, जिन और इंस नहीं सुनते बाकी सब मखलूक सुनती है, खुदारा मुझे मेरी कयामगाह तक ना पहुंचो, ये तो खुद कैद है सिज्जीन में, इसको पता है मेरे जिस्म से क्या होने वाला है। और फिर हदीस बताती है कि जब इस मैयत को दफन करके इसके कराबतदार इसके रिश्तेदार अभी पलट ही रहे होते हैं और ये उनके कदमों की चाप को सुन ही रही होती है, तो फिर मुनकर और नकीर आ जाते हैं, ये सवाल जवाब के वो फरिश्ते मुनकर और नकीर। आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि इनकी आंखें नीले रंग की, तांबे के मटकों और घड़ों जितनी बड़ी, इनके लंबे लंबे दांत, नोकीले लंबे लंबे दांत जिससे ये जमीन को कुरेते और उखेड़ते हुए आएंगे, इनके लंबे लंबे बाल हैं जिससे जमीन को वो रौनते हुए आएंगे, और इनकी आवाज बिजली की कड़क और साइके की तरह होगी, ये आके उस शख्स को बिठाएंगे और उससे पूछेंगे तेरा रब कौन था, तेरा रसूल कौन था, तेरा दीन कौन सा था। ये सवाल रटने से जवाब नहीं मिलेंगे, ये रटने से नहीं मिलेंगे। हाँ, अजान के बाद हम वो दुआ पढ़ते हैं रजी तो बिल्लाह रब्बों व मोहम्मद रसूलों व बिल इस्लाम अतीना तजदीद है इन सवालों के जवाब के। जिसने अपनी जिंदगी अल्लाह को मानने के बाद अल्लाह की बंदगी में गुजारी होगी, इख्तियार अमल से दस्तबरदार होके सरेंडर होके अल्लाह की बंदगी अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दिया होगा, जिसने अपनी जिंदगी इत्तबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत और हदीस के इत्तबा में गुजारी होगी, और जिसने इस्लाम को अपना कोड ऑफ लाइफ अपना मोड ऑफ एथिक्स बना के जिंदगी गुजारी होगी, उसको तीनों सवालों के जवाब मिल जाए।
तौफीक होगी वो तीनों सवालों के जवाब देगा। अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। और जिसके तीनों सवालों के जवाब दुरुस्त होंगे तो फिर एक आसमान से आवाज आएगी, इसको जन्नत का लिबास पहना दो, इसको जन्नत का बिछोना दे दो, और इसकी इसकी कब्र में जन्नत की तरफ खिड़की खोल दो। इसको सुला दिया जाएगा, फरिश्ते कहेंगे अब तू सो जा जैसे नई ब्याही हुई दुल्हन सोती है, और इसकी कब्र में जन्नत की तरफ एक खिड़की, वहां से खुशबू है, वहां से हवाएं हैं, वहां से इत्र है, वहां से महक है, इसकी कब्र में वो सारी शादाबियां और रानाइयां। और फिर सुबह शाम इस सोए हुए को उठा के दो दफा जन्नत इसकी कब्र इसकी जन्नत के बाग है। आपने फरमाया ना कुछ लोगों की कब्रें जन्नत के बाग, रौज़तुल जन्ना, इसकी कब्र अब जन्नत का बाग है। इसको उठा के पैगम सुबह शाम, वो तेरा जन्नत का महल है, अब तू आगे से वहां जाएगा। अब इसको सुला दिया जाता। नमाजी की शान हमें हदीस बताती है कि जब मुनकिर और नकीर वो कितनी खौफ, कितनी हैबत, कितना रोब, वो बिजली जैसी कड़क और वो इतनी बड़ी बड़ी आंखें और वो दांत और वो बाल और वो कैफियत, लेकिन मोमिन के ऊपर कोई खौफ ही नहीं है। उसके दिल में अल्लाह का खौफ था, अल्लाह का तकवा था, किसी से वो डरता ही नहीं है। जब मुनकिर और नकीर उसको बिठा के उससे सवाल करेंगे तो मोमिन की नमाजी की शान होगी, उसको सूरज डूबता हुआ दिखाया जाएगा, गोया असर का नमाज का वक्त जा रहा है। ये मुनकिर और नकीर से कहेगा हट जाओ पीछे, मुझे नमाज पढ़ने दो। वाह क्या जुर्रत है, क्या शुजात है, क्या बेखौफ होगा। अल्लाह दो खौफ और दो बेखौफिया जमा नहीं करता। नमाजी की शान है हट जाओ पीछे। मुनकर और नकीर कहेंगे हमारे सवाल का जवाब दो, वो कहेगा हट जाओ पीछे मुझे नमाज पढ़ने दो। और फिर मुनकर और नकीर इसे पूछेंगे कि तुझे इन तीनों सवालों का जवाब कैसे मिला, वो कहेगा मेरे पास एक किताब थी, मेरे पास एक किताब थी, मैं उसे पढ़ता पढ़ाता था, उससे मैंने ये सवालों का जवाब सीखा। ये कुरान है, ये कुरान है, ये कुरान की तालीम है जो उसका उन सवालों के जवाब का जरिया और कब्र को रौज़तुल जन्ना बनाने का जरिया बनेगा। लेकिन वो गुनाहगार जिसकी रूह चीख रही थी इसको कब्र के हवाले ना करो, जब उसको मुनकर और नकीर सवाल पूछेंगे तो वो तो जवाब नहीं दे सकेगा ना। उसने ना अल्लाह की बंदगी की, ना हक को माना, ना सच को माना, ना इत्तबा किया, ना सुन्नत को सीखा, ना हदीस को अपनाया। इसके लिए कहा जाएगा इसको जहन्नुम का लिबास, जहन्नुम का बिछोना, इसकी कब्र जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ है, और इसकी खिड़की में जहन्नुम का एक खिड़की खोल दी जाएगी में, और सुबह शाम इसको इसका जहन्नुम का बने। अभी तो तेरे साथ ये हो रहा है, अब आगे तू वहां जाने वाला है। और फिर उसके बाद मुनकिर और नकीर के बाद कब्र खुद बोलेगी। हदीस में आता है कि जब नेकोकार शख्स को कब्र के हवाले किया जाता है तो वो कब्र उससे मुखातिब होकर फरमाती है, वो कब्र कहती है कि मेरे सीने पर जितने लोग चलते थे तू मुझे उन सबसे ज्यादा महबूब था, तू मुझे सबसे ज्यादा महबूब था, और मैं तो तेरी मुंतजिर थी, और देख जब आज तू मेरे पास लाया गया तो देखना मैं तेरी कैसी मेहमान नवाजी करती हूँ। और हदीस आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो कब्र इतनी खुली हो जाती है कि वो 70 हाथ खुली हो जाती है। और जब काफिर का जिस्म हवाले अल्लाह के नाफरमान सरकश का कुरान को सीखने समझने पढ़ने के बावजूद ना मानने वाले को हवाले किया जाता है तो कब्र उसे मुखातिब होकर कहती है मेरे सीने पर जितने लोग चलते थे तू मुझे उन सब में से ज्यादा मबगूज और नापसंद था और मैं तेरी मुंतजिर थी, अब आज जब तू मेरे हवाले किया गया तो तू देखना मैं तेरे साथ क्या करती हूँ। आपने फरमाया कि ये कहने के बाद वो कब्र इतनी तंग हो जाती है कि आपने अपनी दोनों हाथ की उंगलियां यूं करके दिखाया कि उसकी एक तरफ की पसली उसके दूसरी तरफ में दाखिल हो जाती। अल्लाह हमें इस अजाब से बचा लेना। अल्लाह कब्र की हकीकत को याद रखने और उसकी तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। और फिर उसके बाद वो अजाब के फरिश्ते जो अंधे हैं, बहरे हैं, जिनके हाथों में गुर्ज, वो जहन्नुम में भी वो गुर्ज और यहां पर भी वो गुर्ज, के हदीस में आता है कि वो गुर्ज इतने बड़े होंगे कि सारे जिनों इंस उसको पकड़ के उठाने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं उठा सके, और उसको अगर एक एक पहाड़ पे भी, जमीन के बड़े पहाड़ पर भी उन गुर्जों को मारा जाएगा तो वो पहाड़ भी रेजा रेजा होके भुर जाएंगे। ये बेनमाजियों की इस पेशानी पर, दोनों आंखों के दरमियान पेशानी पर मारे जाएंगे ये गुर्ज। ये अंधे बहरे फरिश्ते अजाब के जब आएंगे तो लिख लीजिए, ज़ेन नशीन कर लीजिए, ये सबसे पहले दाईं तरफ से आएंगे, नमाजें रोक लेंगी। वो जो कुरान में 700 दफा अकीमुस्सलाता का हुक्म है, नमाजें सद्देरा बन के खड़ी हो जाएंगी, हम नहीं देने देंगे तुम्हें इसको अजाब, ये नमाजी था, नमाज पढ़ता था, कि नमाज है जो रोक देगी दाईं जानिब से। फिर वो पाइंती की जानिब से आएंगे, फुट एंड की तरफ से आएंगे, वो कदम जो मस्जिद की तरफ चल के जाते थे, ये मस्जिद के आबादकार थे, ये मस्जिद की तरफ चल के जाने वाले कदम उसको रोक लेंगे,
कुछ खवातीन के जेनों में ये सवाल फौरन ही आ जाता है कि ये तो मर्दों के लिए होगा, हमारा क्या बनेगा? क्यों नहीं बनेगा? मेरा रब रहमान है। जिस माँ ने अपने बेटे को मस्जिद की आबादकारी का तरीका सिखाया होगा, जिस बहन ने अपने भाई को मस्जिद की आबादकारी की तरफ माइल किया होगा, जिस बीवी ने अपने घर के औकात, अपने टाइम टेबल, अपने दस्तरखान के लगाने के औकात को बाजमात नमाज के हवाले से ऑल्टर और टाइटरेट करके मर्दों की बाजमात नमाज को फैसिलिटेट, प्रमोट, हेल्प किया होगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम कब्रों में होंगे। हमने अपने बेटों को, अपने पोतों को, अपने नवासों को बाजमात नमाज की तरफ माइल और कायल किया होगा। हमारे बेटे, हमारे पोते मस्जिदों की तरफ जाएंगे और मेरा और आपका जिस्म अजाब कब्र से बचा लिया जाएगा। फिर वो अजाब के फरिश्ते बाई जानिब से आएंगे, जकात रोक लेगी, जकात रोक लेगी, खड़ी हो जाएगी, अल्लाह की राह में माल खर्च करता था। फिर वो आगे की तरफ से हमला करने की कोशिश करेंगे तो ढाल, जकात के बियॉन्ड जब हम खर्च करते हैं, मैं जिस तबके से मुखातिब हूं उसके पास इतना माल उसकी जरूरत से ज्यादा, सिर्फ जकात दे के खड़े मत हो जाया करें, बुखल पर जम मत जाया करें। अल्लाह ने हमारी जरूरत से ज्यादा जो हमें दिया है वो किसी और का हक है और इस अजाब से बचने के लिए दिए। वो सदका आगे से, सदका आगे से रोक देगा। फिर वो फरिश्ते सरहाने की जानिब से जानेंगे तो ये कुरान खड़ा हो जाए, ये कुरान खड़ा हो जाएगा सरहाने की जानिब और वो रोक देगा अजाब कब्र के फरिश्तों का। सबसे बुरी मार चेहरे की मार है, बदतरीन मार सर की मार है, उसको ये कुरान रोकेगा। इस कुरान को थाम लीजिएगा, अब इसको छोड़िएगा मत। अल्लाह हमें मौत के वक्त तक थामने, अपनी औलादों को थमाने, अपने प्यारों को थमाने और सीखने और सिखाने की तौफीक अता फरमाए। और सिर्फ ये कुरान अजाब के फरिश्तों को नहीं रोकेगा, वो जो तन्हाई है ना, हमें अपने भरे हुए पूरे इतने बड़े फर्निश कुल्ला कुशादा घर में जब हम अकेले होते तो हमें वहशत होती है, उस कब्र में कितनी वहशत होगी। तन्हाई को दूर ये कुरान एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में करेगा। तारीकी को, कब्र की तारीकी और अंधेरे को ये कुरान जो है वो चौदहवीं के चांद की तरह का नूर बन जाएगा। आज कुरान सीनों को मुनव्वर करेगा, वहां कुरान जो है वो कब्र को रोशन कर देगा। और कुरान की एक सूरत सूरा मुल्क ये अजाब कब्र से निजात का जरिया बनेगी। इस कुरान को अल्लाह हमें मरते दम तक थामने की तौफीक अता फरमाना। अल्लाह कोई दिन इससे दूरी का ना आए, कोई दिन इससे महरूमी का ना आए, हमारी नस्लों में कोई इससे महरूम और दूर ना रहे। सूरह मुल्क को याद कर लीजिए, उसको हिफ्ज कर लीजिए, उसको अपनी ईशा की नमाज में दाखिल कर लीजिए। कुरान की तलावत का सबसे ज्यादा अजर नमाज की हालत में है। ये अजाब कब्र की निजात का जरिया बन जाएगी। और फिर कब्र के अंदर वो बिच्छू है और कब्र के अंदर वो सांप है जिसके सैकड़ों की तादाद में उसके सिर हैं और एक एक सर के ऊपर इतने मुंह हैं, और वो एक मुंह जब डसेगा तो 40 साल तक उसके जहर की तकलीफ रहेगी। ये कब्र, अल्लाहुम्मा आनिस वाशती कब्र। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरी प्यारियों, इस दुनिया की फिक्रों से बेफिक्र हो जाए, यहां के गमों से अब गनी हो के फिक्र करनी है खुदारा फिक्र करनी है तो जमीन की करें जहां हमारी कब्रें खुदने वाली है। फिक्र करनी है तो जमीन के टुकड़े की करें जिसके हवाले मुझे और आपको किया जाना है। फिक्र करनी है तो उस रात की करें जो जमीन के नीचे हमें तन्हाई में, तारीकी में, मनोटनों मट्टी के नीचे कब्र में उस कीड़ों के दरमियान गुजारनी है। फिक्र करनी है तो इस बात की करें कि उस कब्र की सहूलतें और आसानियां कैसे होंगी। फिक्र करनी है तो इन घरों को जन्नत का बाग नहीं, अपने बागीचों को सजाने की नहीं, फिक्र करनी है तो कब्र को जन्नत का बाग बनाने वाले आमाल को सीखने और अपनाने की करें। अल्लाह हमारी फिक्रों के पैमाने को दुरुस्त कर दे और अल्लाह हमें फिक्र आखरत अता फरमा दे। जो इस जमीन के ऊपर रब पसंद जिंदगी गुजारेगा उसको जमीन के नीचे रब पसंद कब्र मिलेगी। जो जमीन के ऊपर मन पसंद जिंदगी गुजारेगा, गुलामी अपने नफ्स की जिंदगी गुजारेगा, जो मन पसंद जिंदगी गुजारेगा, इख्तियार अमल से दस्तबरदार होने को तैयार नहीं होगा, फिर उसको ना पसंद कब्र मिलेगी।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मोहब्बत से सारी दुआएं भी सिखा दी। अल्लाहुम्मा आने स्वाशति कब्री, अल्लाहुम्मा आने स्वाशति कब्री। अल्लाह सुभाना ताला, ये कब्र जो हम अपनी आंखों से देख चुके हैं, अपनी हाथों से छू चुके हैं, अपने प्यारों को इसके हवाले कर चुके हैं, अल्लाह इसकी तैयारी की तौफीक अता फरमा। दुनिया के ऐ मुसाफिर, मंजिल तेरी कब्र है, दो गज जमी का टुकड़ा, छोटा सा तेरा घर है। अल्लाह तूने दुनिया में इतने कुशादा घर दे दिए, इतने रोशन, इतने कुशादा, इतने आराम दे घर तूने दुनिया में दे दिए। अल्लाह हमारे फौज शुदगान की और अल्लाह हमारी कब्रों को जन्नत का बाग बना देना, अल्लाह रऊसतिल जन्ना बना देना। अल्लाह दुनिया में कितने इज्जत वाले उम्दा, कितने बेहतरीन लिबासों से इज्जत देता है, अल्लाह जन्नत का लिबास अता फरमाना। अल्लाह जन्नत के बिछोने कब्र में भी दे देना, अल्लाह जन्नत की तरफ हमारी कब्र में खिड़कियां खोल देना। अल्लाह सुभान तआला अपना करम फरमा देना, अल्लाह वहां की तन्हाइयों को दूर कर देना। अल्लाह यहाँ जो हम नींदों की छोटी छोटी कुर्बानियां देते हैं, वहां पे कब्र में हमें सुकून की नींद अता फरमाना। अल्लाह सुभान तआला मुनकिर और नकीर के सवालों के जवाब, अल्लाह उनको तैयार करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह उनकी तैयारी हम सब के लिए आसान बना। अल्लाह सुभान तआला उन अंधे बहरे फरिश्तों से बचने के लिए अल्लाह हमें नमाजें कायम करने, अपने मर्दों को बाजमात नमाज की तरफ माइल करने, अपनी ज़कातें, अपने सदकात अदा करने और ताल्लुक बिर कुरान में पुख्तगी रखने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह अपना करम फरमा, अल्लाह सुभाना ताला उस तारीकी से बचाना, उस तन्हाई से बचाना, उस अजाब से बचाना, उसकी तलखियों से बचाना, उसकी तलखियों से बचने की फिक्र अता फरमा। अल्लाह निजात का जौक और शौक अता फरमा। अल्लाहुम्मा आने स्वाशति कब्री, रब्बना वकिना अजाब नार, रब्बना वकिना अजाब अल-कब्री, रब्बना वकिना अजाब अल-कब्री, रब्बना वकिना अजाब अल-कब्री, रब्बना वकिना अजाब अल-हश्री, रब्बना वकिना अजाब अल-मीज़ान, वकिना अजाब अन-नार। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन-नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन-नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन-नार, रब्बी इब्नी ली इंदका बैतन फिल जन्ना। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा। अल्लाह रमज़ान का मकीना है, तेरा रहमतों और बख्शिशों का अब ये आखिरी अशरा शुरू हो गया, आज झोलियाँ फैली हैं। अल्लाह कुरान हमारे हाथों में है, रोजी की हम हालत में है। अल्लाह अपना करम फरमा दे। या गफूर या गफार, तेरा वादा है जिक्र की महफिल में उठने वालों को, मैं उनके उठने से पहले गुनाहों को बख्श देता हूँ। अल्लाह हम सब के सारे गुनाह बख्श दे। अल्लाह आज अपना करम फरमा के हम सब के सारे गुनाहों को बख्श दे। अल्लाह हमारे छोटे बड़े, छोटों के बड़ों के सब के गुनाह बख्श दे। अल्लाह जो हमसे कमियां हुई, जो कुताहियां हुई, तू तो सभी जानता है। अल्लाह जो हमने लाइल्मी में की उनको माफ कर देना। अल्लाह जो दीदा दानिस्ता तकबर से करते रहे उनको भी माफ फरमा दे। अल्लाह जो सुस्ती और काहिली से होता रहा उसको भी दरगुजर कर दे। जो अपनी अना का मामला बना के कर बैठे, जो दुनिया की मोहब्बत में आके करते रहे, अल्लाह सभी माफ कर देना। अल्लाह तू गफूर है, तू गफार है, तू माफ करने को पसंद करता है। अल्लाह हम सब के सारे गुनाहों को बख्श दे। अल्लाह हमारी नेकियां थोड़ी है इन्हीं को कबूल फरमा ले। या अल्लाह इस रहमतों के महीने में सबको अपनी रहमतों से ढांप ले, अपनी बरकतों से नवाज दे। अल्लाह हमारे बीमारों को शिफाए आजला कामिला अता फरमा दे। मुझे मेरी बहुत सी बहनों ने, किसी ने अपनी बेटी के लिए, किसी ने बहन के लिए, किसी ने शौहर के लिए, किसी ने भाई के लिए कहा। अल्लाह सबको शिफाए आजला कामिला अता फरमा। और अल्लाह झोलियाँ फैली हैं,
ये वबा जो मेरे मुल्क में आ चुकी है, अल्लाह सबको उससे बचा। इस बीमारी में जो तड़प रहे हैं, जो मेरे साथी इस बीमारी में है, जो मेरे जानने वाले, जो मेरे भाई बहन कराबतदार इस तकलीफ में उलझे, अल्लाह उनको भी हिफाजत अता फरमा, उनको भी शिफा अता फरमा। अल्लाह बाकी सबको, सबके घरों को, सबके अहले खाना को इससे हिफाजत फरमा। अल्लाह हम सबको इस मुजी बीमारी से बचा। अल्लाह सुबहाना ताला अपना करम फरमा के इस आफत को टाल दे। अल्लाह इस आफत को टाल के अल्लाह मेरे मुल्क को बेहतरीन बेहतरीन अपनी आफियत अता फरमा दे। या अल्लाह जो औलादे मांगते हैं उनको उनकी ख्वाहिश के मुताबिक जो उनके हक में बेहतर है औलादें अता फरमा। अल्लाह जो अपने लिए मांगते हैं उनकी भी मुरादें पूरी फरमा। अल्लाह जो अपनी औलादों के लिए जो औलादे मांगते हैं उनकी भी ख्वाहिशें पूरी कर दे। अल्लाह जो तेरे घर हाजिरी की तमन्नाएं रखते हैं उनको अपने घर में हाजिरी के परवाने अता फरमा। हम में से जो हाजिर हुए उनकी हाजिरियों को कबूल फरमा। अल्लाह जो अपनी औलादों के लिए नेक सवाले रिश्तों के लिए दुआओं की दरख्वास्तें करते हैं, अल्लाह उनकी झोलियाँ फैली हैं उनकी भी दुआएँ कबूल फरमा। या अल्लाह हमारे घरों को सुकून और अमन का गहवारा बना दे। जिसके घर में जो जो मसला दुख और तकलीफ है अपनी नज़र रहमत से दूर फरमा दे। अल्लाह सुबहाना ताला हमने रमज़ानुल मुबारक की के इस बाबरकत महीने में तेरी रजा के लिए, तेरी कुरान की अशात के लिए, तेरे कुरान को फैलाने के लिए हमने अपने कुरान हाउस की नई इमारत का इरादा किया था। अल्लाह तूने हमारी उम्मीदों से बढ़ के, हमारी ख्वाहिशों से बढ़ के हमारी मुआवनत के रस्ते बनाए, असबाब बनाए। अल्लाह सुबहाना ताला इसको खैरियत के साथ, आफियत के साथ इसको तकमील तक पहुंचा। अल्लाह इसके खर्च करने वाले जो दौड़ दौड़ के, लपक लपक के इसके लिए खर्च कर रहे हैं, अल्लाह इस सारे प्रोजेक्ट को उनके लिए सदका जारिया बना दे। अल्लाह हमें बेहतरीन मुआविन साथी अता फरमा दे। इसको आबाद कर दे, इसको मुकम्मल कर दे, इसको आबाद कर दे, इसकी रौनक हमें हमारी ज़िंदगी में दिखा दे। रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंता खैरुल वारिसीन। रब्बी इन्नी लिमा अंसलता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। अल्लाह सुबहाना ताला मेरे मुल्क को अमन और इस्तेहकाम अता फरमा। अल्लाह दीन दीनदार कुरान नाफिज करने वाले इस्लामी पाकिस्तान बनाने वाले हुक्मरान अता फरमा। अल्लाह उम्मत मुस्लिमा के मुजाहिदों की, मुबल्लिगों की, दायान दीन की अल्लाह हिफाजत फरमा, इस्लामी तहरीकों की हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारी उम्मत मुस्लिमा के हर मुसलमान, चाहे वो सीरिया में है, चाहे वो मेरे इख्वानुल मुस्लिमून के मुतहर्रिक कारकुन है, चाहे वो बांग्लादेश के जमात इस्लामी के मेरे भाई हैं जिनको तख्ता दार पे चढ़ाया जा रहा है, चाहे अल्लाह वो हमारे अफगान के भाई हैं अल्लाह सुबहाना ताला, वो चाहे मेरे कश्मीरी बच्चे और कश्मीरी बेटियां हैं, अल्लाह उन सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह उन सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह उनके लिए आसानियां फरमा। अल्लाह उनकी मुआवनत फरमा। या अरहमुर राहिमीन, जो मांगा है वो भी अता फरमा। जो मांगने से महरूम रहे हमारे हक में अम्बिया सालेहीन शोदा की दुआएं कबूल फरमा। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। रब्बि इब्नीली इंदका बैतन फिल जन्ना। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।